السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد اور ثنا عظمت اور بزرگی تعریف و توصیف اللہ رب العزت کے لائق و زیبا ہے جس کے کلام مجید کو سمجھنے کے لیے ہم یہاں آج کی اس مجلس میں جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائے. اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن کی ہدایتوں سے اپنے دل کو منور کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے. اللہ رب العالمین ہم کو علم کے فتنوں سے محفوظ رکھے اور اللہ رب العالمین ہم کو علم کی برکتوں سے مالا مال فرمائے. سورہ بقرہ کی تفسیر کا سلسلہ جاری تھا, آیت نمبر 25 تک کی تفسیر ہم مکمل کر چکے ہیں. اب ایک نیا مضمون سورہ بقرہ کی اس تفسیر میں اس آیت سے شروع ہو رہا ہے, اس کا آغاز ہم آج کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, پہلے ایک سادگی کے ساتھ ترجمہ ہم دیکھ لیں قرآن کی عنایتوں کا اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اس کی ہم تفصیل دیکھیں گے جیسا کہ ہمارا طریقہ ہے. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضہ فما فوقہا, بے شک اللہ تعالیٰ لا یستحی, اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا, نہیں حیا کرتا, کس بات سے؟ ان یضرب, کی وہ بیان کرے. یضرب کا اصل مطلب ہوتا ہے مارنا, لیکن عربی میں ضربہ جو ہے وہ ایک ایسا فعل ہے جو بہت سارے اپنے مفعولات سے آ کر کے مختلف معنی بیان کرتا ہے. تو یضرب مثلا کا مطلب ہوتا ہے مثال دینا, مثال پیش کرنا. تو ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقہا, اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا اس بات سے کہ اللہ تعالیٰ بیان کرے, کوئی مثال پیش کرے, کوئی مثال, ما بعوضۃ کسی مچھر کی, فما فوقہا یا اس سے بلند کسی چیز کی یا اس سے ہلکی کسی چیز کی. فما فوقہا کے دو معنی ہیں, یا تو مچھر اور اس سے بڑی کسی چیز کی یا مچھر اور اس سے حقیر کسی چیز کی. اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا کہ وہ مثال بیان کرے کسی مچھر کی یا اس سے حقیر کسی چیز کی یا اس سے بڑی کسی چیز کی. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ, تو جو لوگ ایمان لائے ہیں, فَيَعْلَمُونَ وہ جانتے ہیں, اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ کہ یہ جو مثال اللہ نے بیان کی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, فَيَقُولُونَ وہ کہتے ہیں, مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا, اللہ اس مثال سے کیا واضح کرنا چاہتا ہے, کیا اللہ کی مراد ہے. یضل بہ کثیرا, اللہ اس کے ذریعے سے بہتوں کو گمراہ کرتا ہے. ویہدی بہ کثیرا, اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے بہتوں کو ہدایت دیتا ہے. وما یضل بہ الا الفاسقین, اور اللہ تعالیٰ نہیں گمراہ کرتا اس سے مگر صرف ان لوگوں کو جو فاسق ہو چکے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ صرف فاسقوں کو ہی گمراہ کرتا ہے. یہ آیت کا ایک سادہ سا ترجمہ ہے. اب ہم آیت میں اتر کر کے اس کی کچھ اہم چیزیں ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلے ان اللہ, بے شک اللہ, لا یستحی, اللہ تعالیٰ حیا نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا. اس آیت سے ہم کو اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ اللہ کی صفتوں میں سے ایک صفت صفت حیا بھی ہے. شرمانا یہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے, حیا کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے. کیسے اس آیت سے ہم کو پتہ چلتا ہے؟ اس آیت میں تو کہا گیا کہ اللہ حیا نہیں کرتا, تو ہم کو یہ کیسے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ حیا کرتا ہے؟ اللہ نے فرمایا اللہ اس بات سے حیا نہیں کرتا کہ وہ کسی مچھر کی مثال پیش کرے, یعنی اللہ تعالیٰ حیا کرتا ہے اس بات سے نہیں کرتا. اگر بالکل بھی اللہ تعالیٰ حیا نہ کرتا یا حیا اللہ کی صفت نہ ہوتی تو یہ بولنے کی ضرورت نہیں تھی کہ فلاں چیز سے حیا نہیں کرتا. تو ایک تو یہ کہ اللہ کے نبی قرآن مجید کی جو آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یستحی, اللہ اس بات سے حیا نہیں کرتا کہ وہ کسی مچھر کی مثال پیش کرے, تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اصلاً حیا اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اور صرف اس جگہ پر نہیں بلکہ قرآن مجید میں اس کے علاوہ بھی مقامات ایسے ہیں جن میں اللہ تعالیٰ کے لیے صفت حیا کا ثبوت ملتا ہے. مثلاً ایک جگہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ حق بات بیان کرنے سے نہیں شرماتا, حق بات بیان کرنے سے حیا نہیں کرتا. یہ بہت اہم چیز ہے کہ ہم قرآن مجید پڑھتے ہوئے خاص طور پہ جو اللہ تعالیٰ کی صفتیں آتی ہیں
उन पर गौर करें, यानी कुरान मजीद के पढ़ने के मकासिद में से, कुरान मजीद की तिलावत और कुरान मजीद के दर्स में शामिल होने के मकासिद में मकसद क्या होना चाहिए कि इस किताब के जरिए से हमको हमारे रब का तारुफ मिलता है, हम अपने रब को पहचानते हैं, उसके सिफात और उसकी क्वालिटीज को पहचानते हैं। तो कुरान मजीद पढ़ने के बुनियादी मकासिद में से यह है कि इससे हमको हमारे रब का तारुफ हो जाता है, अल्लाह ताला कैसा है, उसकी सिफात क्या क्या है, ये हमको पता चल जाती है। और तो उन्हीं सिफात में से एक सिफत है हया। हया का असल में मतलब क्या होता है? हया असल में कहते हैं कि नफ्स के अंदर एक ऐसी, देखिए हया की मैं तारीफ की, इनकबाज़ुन नफ्स अनिल क़बाइह व तर्किह, कि नफ्स के अंदर एक ऐसी कुव्वत होती है हया जो आपको बुरी चीजों से रोकती है और उसको तर्क करने की कुव्वत आपके अंदर पैदा होती है। एक आदमी के अंदर जब हया होती है तो वो क्या करता है, वो चीजें जो नापसंदीदा हैं मुआशरे में, नापसंदीदा हैं या अल्लाह की नजर में नापसंदीदा हैं, तो हया उसको तर्क करने की कुव्वत उसके अंदर पैदा करती है कि कोई चीज जो है वो मुआशरा उसको पसंद नहीं करता या अल्लाह ताला पसंद नहीं करता, मसलन जो है वो अल्लाह ताला शिर्क को नापसंद करता है, तो अल्लाह से हया का तकाजा है कि मैं ऐसा कोई काम ना करूं जो अल्लाह ताला की पसंद के खिलाफ हो। या कभी होता है मुआशरा किसी चीज को नापसंद करता है तो हया हमको जो है वो मसलन बेहयाई और फहाशी को मुआशरा नापसंद करता है, तो एक शख्स जो है वो बेहयाई को ये सोच करके तर्क कर देता है कि उसको लोगों से हया होती है। तो हया असल में ऐसी कुव्वत का नाम है जो बंदे को कबीह चीजों से, ऐसी चीजों से जो बुरी हैं, जो बुरी समझी जाती हैं, उनसे बंदे को रोकता है। तो वो हया जो है वो एक कुव्वत है, एक तरह की सलाहियत है जिससे आदमी कबीह चीजों से बचता है। तो लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ पे तो अच्छा अल्लाह ताला की हया सिफत हया ये अल्लाह ताला के लिए साबित है, कुरान की आयत से भी साबित है, इसके अलावा भी कुरान मजीद में एक आयत है उससे भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत हया साबित है। अहादीस में भी कई हदीसें हैं जिससे अल्लाह के लिए सिफत हया साबित होती है। मसलन एक बहुत मशहूर हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह हय्युन करीमुन, अल्लाह ताला हय है यानी हया करने वाला है और करीम है यानी अल्लाह ताला करम करने वाला है। तो अल्लाह ताला जब बंदा जो है वो अल्लाह ताला के सामने हाथ फैलाता है और इदा रफ अर्रजुल इन्नल्लाह हय्युन करीम यस्तही इदा रफ अर्रजुल इलैहि यदैहि, अल्लाह मैंने शायद गालिबन यह हदीस यहाँ पर लिखी भी है कि अल्लाह ताला अलिया की हदीस है, ये सुनन तिर्मिज़ी की हदीस है कि अल्लाह ताला हय है करीम है और वो हया करता है। कब हया करता है अल्लाह ताला? इदा रफ अर्रजुल इलैहि यदैहि, जब कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने हाथ फैलाता है, किस बात से हया करता है? अल्लाह यरुद्दहुमा सिफरन खाइबतैन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उन दोनों हाथों को जो उसने फैला करके अल्लाह से दुआ की है अल्लाह ताला उसको खाली चला जाने दे, उसको खाली लौटा दे। बंदे ने जो जो सखी होता है वो किसी को खाली लौटाते हुए शर्माता है कि ये बंदा एक उम्मीद लेकर के, कोई एक तकाजा लेकर के मेरे पास आया था, इसको मुझ पर उम्मीद थी तो मैं इसको खाली कैसे चले जाने दूँ। तो हदीस में आता है कि अल्लाह ताला हया करता है इस बात से कि जब बंदा अल्लाह ताला के सामने हाथ उठा करके कोई चीज अल्लाह ताला से मांग ले तो अल्लाह ताला कैसे उसको खाली चला जाने दे। तो इस हदीस से भी अल्लाह ताला के लिए सिफत हया का सबूत मिलता है। मैं इस हम आम तौर पे जब कुरान मजीद पढ़ेंगे तो जो अल्लाह ताला की सिफात आएगी उस पर खास तौर पर हम इसलिए जोर देंगे क्योंकि दुनिया में गुमराही के बहुत सारे असबाब में से एक सबक अल्लाह ताला की सिफात के बारे में गलत अकायद है। अल्लाह ताला की सिफात को ना समझ पाना ये अकीदे में बहुत सारी गुमराहियों के दरवाजे खुलती हैं। इसलिए आप देखते हैं कि तौहीद की जो बुनियादी तीन किस्में बयान की जाती है, तौहीद उलूहियत, तौहीद रुबूबियत और तौहीद अस्मा व सिफात। अल्लाह ताला के उलूही रुबूबियत की तौहीद यानी अल्लाह के जो काम है उसमें अल्लाह को अकेले मानना, तौहीद उलूहियत यानी इबादत में अल्लाह को अकेले मानना और तौहीद अस्मा व सिफात, ये पूरी तौहीद के किस्म है। और इसमें गुमराहियों के बाब जब आप पढ़ेंगे अकीदे की किताबों में तो आप देखेंगे कि बहुत बड़ी तादाद में सिफात के बाब में उम्मत में गुमराह तबके और गुमराह फिरके पैदा हुए, किन्होंने कुछ लोगों ने अल्लाह की सारी सिफात का इनकार कर दिया, हत्ता कि अल्लाह ताला की सिफात वजूद का भी इनकार कर दिया, और कुछ लोगों ने जो है वो अल्लाह ताला की चंद सिफात को तस्लीम किया, छह सिफत, सात सिफत, बाकी सिफतों का इनकार कर दिया। और कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने अल्लाह की सिफात को ऐसे माना कि अल्लाह की सिफात की तमसील करने लगे और अल्लाह को बंदों के मुशाबे करार दे दिया। तो हम जो है वो सिफात के बाब में गुमराहियों के दरवाजे क्योंकि बहुत ज्यादा खुले हुए, तो हम जब कुरान मजीद पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला की खुसूसी जो सिफात आएंगी उस पर एक हमारी खुसूसी तवज्जो रहेगी क्योंकि कुरान मजीद की तफसीर करते हुए हमारा मकसद ये भी है कि इससे हमारे अकीदे की इस्लाह हो और उन गुमराहियों से हम बचें
जो कुरान मजीद की मुख्तलिफ तफसीरों में पाई जाती हैं, और कुरान मजीद की तफसीरें आप उठाएंगे खासतौर पर उर्दू में जो लिखी हुई तफसीरें, तो उसमें सिफात के बाब में गुमराही के बहुत सारे आपको हवाले मिलेंगे। तो बहरहाल हया एक अल्लाह ताला की सिफत है। बहुत सारे लोग अल्लाह ताला की सिफत का इनकार करते हैं, हम अल्लाह ताला की सिफत का इनकार नहीं करते, क्योंकि अल्लाह ताला का सबसे बेहतरीन तारुफ अल्लाह ताला की किताब में है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में है। तो हदीसों से भी हमको पता चलता है कि अल्लाह ताला हया करता है, और कुरान की आयत जो है वल्लाहु ला यस्तही मिनल हक, अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला हक से नहीं शर्माता, ये सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 53 है। तो इस आयत से, यानी जो हमने आयत पढ़ी सूरह बकरा की आयत नंबर 26, और इसी तरह से इसके बाद जो सूरह अहज़ाब की आयत है वल्लाहु ला यस्तही मिनल हक, इससे भी हमको ये पता चलता है कि अल्लाह ताला हया करता है, हया अल्लाह की एक सिफत है। अल्लाह के नबी की इस हदीस से भी पता चलता है। फिर बुखारी में भी एक रिवायत है लंबी, मैं पूरी तफसील में नहीं जाता, अलबत्त उसमें एक अल्फाज जो हमारे इस्तेदलाल किए हैं कि बल अम्मल आखरु फस्तहया फस्तहया अल्लाहु मिन्हु, कि उनमें से जो दूसरा था उसने अल्लाह से हया की तो अल्लाह ने भी उससे हया की। तो इससे ही पता चलता है हदीसों से और कुरान मजीद की आयत से कि अल्लाह की सिफतों में एक सिफत सिफत हया भी है। अल्लाह ताला को हया आती है, अल्लाह ताला शर्माता है। अलबत्ता ये भी याद रहना चाहिए जब हम अल्लाह ताला की किसी सिफत का के बारे में हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं कि अल्लाह ताला की जो सिफत हया है वो बंदों की तरह नहीं, यानी अल्लाह ताला शर्माता तो है, अल्लाह ताला हया तो करता है, लेकिन जैसे दूसरी सिफात जो अल्लाह ताला की और बंदों के दोनों में नाम सिफतों के मुश्तरक होते हैं लेकिन दोनों की हकीकतें मुख्तलिफ होती हैं, वैसे हया बंदों की भी सिफत है और हया अल्लाह की भी सिफत है, लेकिन अल्लाह की सिफत हया बंदों की सिफत हया से बहुत मुख्तलिफ है। अल्लाह ताला शर्माता है और बंदे भी शर्माते हैं, जैसे अल्लाह ताला सुनता है और बंदे भी सुनते हैं, लेकिन अल्लाह का सुनना बंदों के सुनने से मुख्तलिफ है। अल्लाह ताला देखता है, बंदे भी देखते हैं, लेकिन अल्लाह का देखना बंदों के देखने से मुख्तलिफ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन सुनता है, बंदे भी सुनते हैं, तो अल्लाह ताला का सुनना बंदों के सुनने से मुख्तलिफ है। दोनों में बस नामों का इश्तराक है, दोनों में बस नाम दोनों के एक जैसे, दोनों की हकीकतें मुख्तलिफ है। जैसे इंसान के पैरों को भी पाँव कहते हैं और हाथी के पैर को भी पाँव कहते हैं, तो पाँव कहते तो दोनों को है, लेकिन नाम मुश्तरक होने से हकीकतें मुश्तरक होना लाजिम नहीं आता। कि अगर हम अल्लाह ताला के लिए हया का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे और अपने भी हया का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं, तो नौजुबिल्ला हम ये कहना चाह रहे हैं कि अल्लाह ताला भी वैसा ही शर्माता है जैसा हम शर्माते हैं। बहुत सारे लोग जो अल्लाह ताला की सिफतों का इनकार करते हैं, उस इनकार के पीछे उनकी लॉजिक यही होती है कि जब हया की निस्बत हमने अल्लाह ताला की तरफ भी कर दी और अपनी तरफ भी कर दी, तो इससे तो ये लाजिम आता है कि नौजुबिल्ला अल्लाह ताला बंदों की तरह है। तो सिर्फ अल्फाज दोनों के लिए एक इस्तेमाल करने से दोनों की हकीकतें एक हो जाना लाजिम नहीं आता। जैसे हम बहुत सारे अल्फाज मुख्तलिफ लोगों के लिए इस्तेमाल करते हैं, भाई उल्लू के लिए भी हम कहते हैं देखना और हम इंसानों के लिए भी कहते हैं देखना, तो देखने का लफ्ज दोनों के लिए इस्तेमाल करते हैं, पर उल्लू का देखना इंसानों के देखने से बहुत मुख्तलिफ होता है। इंसान रोशनी में देखता है, अंधेरे में उसको दिखाई नहीं देता, उल्लू जो है वो अंधेरे में देखता है, रोशनी में उसको दिखाई नहीं देता। तो दोनों के लिए सिफते बसारत लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन दोनों की बसारत में बहुत फर्क है। तो अल्लाह ताला के लिए भी हम वो अल्फाज इस्तेमाल कर लेते हैं सिफात में से जो बंदों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन ये सिर्फ नाम है जो मुश्तरक है, बाकी दोनों की हकीकतें बहुत मुख्तलिफ हैं। ये एक लंबा अकीदे की बहस है, बहुत डिटेल में तो हम नहीं जा सकते, लेकिन क्योंकि यहाँ पर पहली मरतबा हम अल्लाह ताला की सिफत को डिस्कस कर रहे हैं, तो ये एक उसूल आप लोगों के जहन में होना चाहिए कि हम अल्लाह ताला की सिफात को का इनकार नहीं करते। जो भी कुरान और हदीस में अल्लाह ताला की सिफतें आई हैं उनको हम मानते हैं, उनका इनकार नहीं करते, ना उनकी तावील करते हैं। बहुत सारे लोग हया लफ्ज तो मान लेंगे लेकिन उसकी तावील कर देंगे, अल्लाह ताला के लिए इस्तेवा की एक सिफत मान लेंगे लेकिन उसकी तावील करेंगे। तावील का मतलब उसके माना को बदल देना। तो हम ना इनकार करते हैं, ना उसके माना को बदलते हैं, ना उसकी तमसील करते हैं। तमसील का मतलब हम उसको ये नहीं कहते कि ये अल्लाह ताला फला की मिसल है, फला सिफत में अल्लाह फला की मिसल है, कि अल्लाह की है या नौजबिल्ला मखलूक की हया की मिसल है, या अल्लाह ताला का आना मखलूक के आने की तरह है, या अल्लाह ताला का हाथ मखलूक के हाथ की तरह है, या अल्लाह ताला का हंसना मखलूक के हंसने की तरह है। हम तमसील का भी इनकार करते हैं। और चौथी चीज, हम तकीफ नहीं करते, कैफियत नहीं बयान करते। हमसे अल्लाह ताला ने कहा अल्लाह ताला को हया आती है, हमने मान लिया कि अल्लाह को हया आती है, अब ये हया कैसी है ये हम नहीं बयान करते। जितना हमको बताया दिया गया उतने पर हम रुक जाते हैं। तो ये चार चीजें हैं, उसको इल्मी अंदाज में कहा जाता है तातील यानी इनकार, और दूसरा तावील यानी उसके माने को बदल देना,
तीसरा तमसील यानी उसकी मिसाल बयान करना, और चौथा तकीफ यानी कैफियत बयान करना। तो जब भी अल्लाह ताला की सिफत आती है, इन चार चीजों से हमको बचना है। और सिफत ये कुरान मजीद का बहुत बड़ा मौजू है, ये बार बार अल्लाह ताला की सिफतें आएंगी, तो ये चार चीजें आपको हमेशा याद रहनी चाहिए कि हम अल्लाह ताला की सिफात को मानते हैं बगैर तातील के, बगैर तावील के, बगैर तमसील के और बगैर तकीफ के। तो अल्लाह की बहुत सारी जो सिफतें आई हैं उनमें से क्या है, सिफत हया है। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यद्रिबा मसलम मा बऊदतन फमा फौकहा। अल्लाह ताला किस चीज से नहीं शर्माता, अल्लाह ताला इस चीज से नहीं शर्माता कि मसलम मा बऊदतन, अल्लाह रब्बुल आलमीन कोई भी मिसाल बयान करे। मसलन का मतलब होता है कोई भी मिसाल, यहाँ पे मसलन नकीरा आया है, और फिर उस नकीरा को और ज्यादा वादे करने के लिए माँ भी ले आए हैं, ये भी नकरा पे दलालत करता है। तो हम इसका तर्जमा यूं कर सकते हैं कि अल्लाह ताला नहीं शर्माता कि वो कोई भी मिसाल बयान करे बऊज़तन, चाहे वो कोई मच्छर ही की मिसाल क्यों ना हो। बऊज़ा यानी मच्छर, यानी बाज, हम कहते हैं ना बाज, किसी जो कोई बड़ी चीज होती है उसके छोटे से हिस्से को बाज कहते हैं। तो बाज में जो है ना वो छोटे होने के माना पाए जाते हैं, क्योंकि बाज जो है वो हमेशा कुल से छोटा होता है, बाज जो है वो कुल से छोटा होता है। तो उसी बाज से बऊज़ा बना है, यानी छोटा सा जो मच्छर होता है, अल्लाह ताला उसकी मिसाल बयान करते हुए भी नहीं शर्माता। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यद्रिबा मसलम मा बऊज़तन। तो अल्लाह ताला ने, क्योंकि अल्लाह ताला मिसाल बयान करते भी नहीं शर्माता, तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बहुत सारी चीजों की मिसाल बयान की है। अल्लाह ताला ने मक्खी की मिसाल बयान की, अल्लाह ताला ने यहाँ पर मच्छर का जिक्र किया, अल्लाह ताला ने जानवरों के बहुत सारे जानवर हैं जिनका जिक्र कुरान मजीद में किया, अल्लाह ताला ने परिंदों का जिक्र कुरान मजीद में किया, अल्लाह ताला ने मकड़ी का जिक्र कुरान मजीद में किया, मकड़ी की मिसाल, बल्कि मकड़ी के घर की मिसाल अल्लाह ताला ने दी। तो अल्लाह ताला ने बहुत सारी चीजों का जिक्र अल्लाह ताला करता है, अल्लाह ताला इससे नहीं हया करता कि अल्लाह ताला कोई छोटी चीज की मिसाल बयान कर दें। अब ये इससे समझ में आ रहा है कि जो मुशरिकीन थे मक्का के या जो काफिरीन थे, उनको इस पे एतराज था कि कुरान अल्लाह का कलाम है। एक तो कहा जा रहा है कि दावा है कि अल्लाह का कलाम है, और अल्लाह के कलाम में ये क्या मक्खी की मिसालें आ रही हैं, मच्छर की मिसालें आ रही हैं, और जानवरों का जिक्र आ रहा है। तो गोया कि उन्होंने अपने एतराज के जरिए से ये साबित करना चाहा कि अल्लाह का कलाम होता तो इसमें ऐसी हकीर हकीर चीजों का बयान नहीं होता। कलाम में ऐसी हकीर चीजों का बयान आना गोया कि इस बात की अलामत है कि ये अल्लाह का कलाम नहीं है। अभी पीछे ये बात गुजरी कि अल्लाह ताला का कलाम, अगर तुम इनकार करते हो कि अल्लाह का कलाम नहीं है तो इस जैसा कोई कलाम ला करके दिखाओ, तो जाहिर सी बात है वैसा कलाम तो वो नहीं ला सके। तो अब वो क्या करते थे, अपनी तरफ से कोई नुक्ता निकाल करके साबित करने की कोशिश करते थे कि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम नहीं है। तो उसमें से एक जो बहुत ढूंढ ढांड करके कहीं एक नुक्ता ये मिल गया कि ये कैसा कलाम है, इसमें अनकबूत की बात हो रही है, मकड़ी की बात हो रही है, इसमें अल्लाह ताला जो है मक्खी की मिसाल दे दी कि जो लई यखलुकु ज़ुबाबम वलव इज्तमाउला, कि तुम्हारे जो बुत हैं जिनको तुम पूछते हो अल्लाह के अलावा, जिनसे दुआएं करते हो, वो तो एक मच्छर भी पैदा नहीं कर सकते। और अल्लाह ताला ने परिंदों का जिक्र फरमा दिया, अवलम यलो इरतैरी फौकहुम साफातिन वयक्बिज़्न, कि ये परिंदों को नहीं देखते कि तुम्हारे सरों पर वो कैसे पैर फैलाते और समेटते हैं। और अल्लाह ताला ने इसमें जो है वो शहद की मक्खी का जिक्र कर दिया, और अल्लाह ताला ने इसमें जानवरों का, घोड़े का और गधे का और खच्चर का जिक्र कर दिया, और अल्लाह ताला ने इसमें ऊंट का जिक्र कर दिया। तो वो एक अपने तौर पे, जाहिर सी बात है ना, भी उनको हक तस्लीम नहीं करना है, उनको कुरान और अल्लाह की किताब ये नहीं मानना है, तो अब उसके लिए नुक्ते तलाश कर दें कि कैसे हम इनकार कर दें। तो ढूंढ ढांढ करके दूर का नुक्ता मिला कि अगर ये अल्लाह का कलाम होता तो इसमें ऐसी चीजों का बयान क्यों आता। उसका जवाब अल्लाह ताला दे रहा है कि अल्लाह ताला को कोई हया नहीं है, अल्लाह ताला इस बात से नहीं शर्माता, क्योंकि अल्लाह ताला का मकसद है चीजों को समझाना, और समझाने में ये अल्लाह ताला की बड़ी रहमत है कि अल्लाह ताला हमको समझाना चाहता है। और किसी चीज को समझाने में बहुत बड़ी जो हमारे लिए एक मुआविन चीज होती है कि हम मिसालों के जरिए से चीजों को समझाएं, तो अल्लाह ताला की ये रहमत है कि अल्लाह ताला बास चीजों को मिसालों के जरिए से समझाता है, यानी जो मानवीय चीजें होती है उनको हिस्सी चीजों से मिसाल देकर के उनको समझाता है। मिसाल के बारे में हमने तफसील से इससे पहले जब सूरह बकरा ही में मुनाफिकीन की मिसाल दी गई थी, तो उसमें हमने देखा कि मिसालें कुरान मजीद के अंदर क्यों दी जाती है। तो जाहिर सी बात है जब किसी चीज की मिसाल देनी होती है तो जो हिस्सी दुनिया में जो चीज पाई जाती है अगर वो उससे ही मिसाल दी जाएगी, तो अगर असल चीज क्या है, असल चीज है अपनी बात वाजह कर देना। अगर किसी हकीर चीज की मिसाल देकर के ही बात वाजह हो रही हो तो अल्लाह ताला के लिए कोई शर्म की बात नहीं कि अल्लाह ताला किसी हकीर चीज, यानी तुम जिसको हकीर समझ रहे हो, तुम जिसको छोटा समझते हो, तुम मच्छर को बहुत हकीर समझते हो, तो तुम अपने हिसाब से तुम्हारी ये राय है कि भाई कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है,
तो अल्लाह के कलाम में तो फिर इन जानवरों का जिक्र नहीं आना चाहिए, ये तुम्हारी अपनी राय है। अल्लाह ताला इससे नहीं शर्माता कि अल्लाह ताला कोई मिसाल बयान कर दे मक्खी की या मच्छर की, तुम उसको मामूली समझते हो, ये तुम्हारा प्रॉब्लम है। अल्लाह ताला का असल मकसद, अल्लाह ताला का ये है कि लोगों के लिए हक वाजे हो जाए। तो अगर हक किसी छोटी और हकीर चीज की मिसाल से वाजे हो रहा है तो अल्लाह ताला वो मिसालें देता है। फमा फौकहा, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है वो मक्खी के ऊपर की भी कोई चीज अगर उसकी मिसाल बयान करना तो अल्लाह उससे भी नहीं शर्माता, यानी मच्छर या उससे ऊपर की चीज है। अब फौकहा के दो माने उलमा ने बयान किए। फौकहा का एक माना ये बयान किया गया कि कोई चीज अपनी हैअत में उससे ऊपर हो, यानी मच्छर तो छोटा होता है, अगर मच्छर से बड़ी भी कोई चीज हो, हैअत में उससे बड़ी हो तो अल्लाह ताला नहीं शर्माता। मच्छर है, मच्छर से बड़ी मक्खी होती है, उससे बड़ा बिच्छू होता है और बड़े जानवर होते हैं, ऊंट भी हो सकता, ऊंट बहुत बड़ा है। तो अगर कोई हैअत में अपने वजूद में अगर कोई उससे बड़ी चीज है तो भी अल्लाह ताला नहीं शर्माता, उसकी मिसाल भी अल्लाह ताला बयान कर देता है। और फौकहा का एक मतलब ये कि हकारत में अगर कोई मच्छर से भी बड़ी चीज है, यानी मच्छर से भी ज्यादा हकीर, मच्छर से भी ज्यादा कमतर अगर कोई चीज तुम्हारी नजर में है तो अल्लाह ताला उसकी मिसाल देते हुए भी नहीं शर्माता। तो दो माने फमा फौकहा का उन्होंने बयान किए कि जो यानी लंबाई में और हैअत में अगर कोई मच्छर से बड़ी चीज है तो अल्लाह ताला मच्छर की भी मिसाल देगा, मच्छर से बड़ी चीज की भी मिसाल दे सकता है। और हकारत में अगर कोई कमतरी में कोई मच्छर से भी कमतर कोई चीज तुमको लगती है और उससे अगर बंदे के लिए हिदायत वाजे हो सकती है, हक वाजे हो सकता है तो अल्लाह ताला नहीं शर्माता, अल्लाह ताला मिसाल देता है। फअमल्लज़ीना आमनू फयअलमूना अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम, तो जो लोग ईमान लाए हैं वो तो जानते हैं, अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम कि उनके रब की तरफ से हक है। हाँ, वो अल्लाह ताला की तरफ से जो भी आए, मोमिन का मिजाज जो है ना वो अपोजिशन वाला नहीं होता है कि वो फौरन जो है वो उसको मुखालिफत करने लगे, उसमें गलतियां निकालने लगे। मोमिन जब भी कुरान की कोई आयत पढ़ता क्या होता है, ईमान उसका बढ़ जाता है। कुरान में कई मकामात पर आया कि जब अल्लाह की आयतें पढ़ी जाती है उसका ईमान बढ़ जाता है, यानी जो भी है पहला उसका पहला रवैया क्या होता है, अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम, वो कहता है कि जो भी अल्लाह ताला ने फरमाया मेरी रब की तरफ से हक है। वो दिमाग लड़ा करके कि उसका दिमाग उसको तस्लीम नहीं कर रहा, उसकी अक्ल नहीं मान रही और उसका विजदान नहीं मान रहा, उसकी सोच से बात टकरा रही है, वो अपोजिशन में आकर के नहीं खड़ा होता आयतों के, वो फौरन क्या कहता है, आमन्ना हम ईमान लेकर के आए, सद्दकना हमने तस्दीक कर दी कि अल्लाह की तरफ से है, अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम। मोमिन का मिजाज ये होता है जो भी कुरान की आयतें आती हैं वो कहते हैं अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम, ये अल्लाह की तरफ से हक है। वो अमल्लज़ीना कफरू फयकूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहादा मसला, लेकिन वो लोग जो कुफ्र करने वाले हैं वो क्या कहते हैं, माज़ा अरादल्लाहु बिहादा मसला, अल्लाह ताला इस मिसाल के जरिए से क्या चाहता है, क्या अल्लाह की मुराद है। यानी ये जो कहते हैं ना, ये सवाल के लिए नहीं कहते माज़ा अरादल्लाहु बिहादा मसला, ये इस्तेहकार के लिए कहते हैं, हकारत के लिए कि ये क्यों हकीर सी चीज का बयान कर दिया, क्या अल्लाह ताला इससे बयान करना चाहता है। तो उसको जो है वो एक, अब देखिए वो दोनों तबकों के जो है वो अकवाल जिक्र करके दोनों के दरमियान फर्क वाजे कर दिया गया कि ईमान वाले का मिजाज क्या होता है, जो भी कुरान के अंदर आएगा उसका पहला कलीमा होता है अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम, कि अल्लाह ताला की तरफ से हक है, वो इनकार नहीं करता। और काफिर जो है वो क्या करता है, एतराज, शरीयत पे एतराज। मिसालें आ गई, अल्लाह इस मिसाल के जरिए से क्या चाहता है। हाँ, जैसे हमारे जमाने में भी आप एक मुतजद्दीदीन किस्म के लोगों को देखेंगे ना, वो जो नाम तो उनके मुसलमान होते हैं पर कुरान की कोई आयत आएगी अगर उनके नजरिए से, उनके मसलक से, उनकी सोच से अगर टकरा रही है, फौरन कहेंगे ये क्या होता है। अभी आज मैंने जो है वो कोई फेमिनिस्ट खातून है, उनकी एक लंबी नज्म मैंने सुनी, उसमें वो एतराज कर रही है कि औरत की गवाही आधी क्यों है। फिर कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बता दिया औरत की गवाही किस मामले में आधी है, तो अगर कुरान में औरत की गवाही किसी मामले में आधी रखी गई है, अब जो ईमान लाने वाले हैं वो ये बाद में सोचेंगे कि अल्लाह की हिकमत क्या है, पहले उनका मामला क्या है, हमने भी तस्लीम कर लिया, अल्लाह ने फरमाया फला मामले में औरत की गवाही आधी है, हमने तस्लीम कर लिया, अब इसमें क्यों आधी, इसकी हिकमतें क्या है, वो कभी अक्ल उस हिकमत तक पहुंच जाएगी, कभी नहीं पहुंच पाएगी। लेकिन ये नहीं कि मेरी अक्ल को कोई बात समझ में नहीं आ रही तो मैं फौरन एतराज करने के लिए खड़े हो जाऊं। काफिरों का रवैया ये बताया गया है कि इनको समझ में नहीं आया कि अल्लाह ने मिसाल क्यों बयान की, इनका दिमाग उन हिकमतों तक नहीं पहुंच पाया, अल्लाह ताला के फैसले तक के इनके दिमाग उसको नहीं समझ पा रहे अल्लाह का फैसला, तो ये फौरन क्या है, अपोजिशन में खड़े हो जाते हैं अल्लाह ताला के। ये ईमान वाले बंदे का रवैया नहीं होना चाहिए। आप देखिए इस जमाने में अक्ल परस्ती की जो गुमराही है ना, उसके पीछे यही सोच है
कि जो चीज मेरे समझ में नहीं आएगी मैं उसका इनकार कर दूंगा, जो चीज मेरी अकल में नहीं आ रही, जिस चीज को मेरा फहम नहीं समझ पा रहा है मैं उसका इनकार कर दूंगा। इस रवैये को कुरान मजीद में अलग अलग जगह पे टारगेट किया गया। अभी आगे जब हजरत आदम और इब्लीस का किस्सा आएगा उसमें भी आप देखेंगे कि ये रवैया बड़ा खतरनाक है कि मैं अल्लाह ताला का हुक्म इस शर्त में मानूंगा कि वो मेरे समझ में आए। तो ये काफिर का भी मसला ये है कि इसको समझ में नहीं आ रहा कि अल्लाह ताला ने इन छोटे छोटे और हकीर समझे जाने वाले जानवरों की मिसाल क्यों दे दी, तो फौरन कहता है माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, अल्लाह ने ऐसी मिसालें क्यों बयान कर दी। जैसे जो जो अक्ल परस्त लोग होते हैं, अक्ल की बुनियाद पर शरीयत के अहकाम का इनकार करने वाले जन्नत का मजाक उड़ाएंगे, जहन्नम का मजाक उड़ाएंगे। मुस्तकिल आप भी उर्दू अदब के अंदर मुस्तकिल जो है वो जन्नत की तहकीर आपको मिलेगी, जन्नत को हकारत से देखना। हाँ, और उर्दू शोरा के अंदर बहुत ज्यादा है, मैं मतलब ऐसे ऐसे अशार हैं कि मैं जो है वो बयान भी नहीं कर सकता। तो ये काफिर का मिजाज है कि मुझे ये हुक्म अल्लाह का मेरी समझ में नहीं आ रहा, ये हुक्म रसूलुल्लाह का मेरी समझ में नहीं आ रहा, तो मैं फौरन इनकार कर दूं। माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, ये माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला का मतलब ये नहीं कि वो अल्लाह का कलाम मान करके और वो फिर इनकार कर रहे हैं। ये क्या कह रहे हैं कि ये अल्लाह ऐसी मिसालें क्यों बयान करेगा, जाहिर सी बात है कुरान को अल्लाह का कलाम नहीं मान रहे ना ये, अल्लाह ताला ऐसी मिसालें क्यों बयान करेगा, इसका मतलब ये अल्लाह का कलाम नहीं है, ये इनकार के लिए है, अल्लाह के कलाम होने के इनकार करने के लिए है। युदिल्लु बिही कसीरं व यहदी बिही कसीरा, अब अल्लाह फरमा रहे युदिल्लु बिही कसीरं व यहदी बिही कसीरा, अल्लाह ताला इस चीज के जरिए से बहुतों को हिदायत, बहुतों को गुमराह कर देता है। युदिल्लु बिही कसीरा, बहुतों को गुमराह करता है, व यहदी बिही कसीरा, और बहुतों को हिदायत देता है। तो युदिल्लु बिही कसीरा, अल्लाह ने युदिल्लु पहले कहा और यहदी बाद में कहा, जिससे एक बात इस समझ में आती है कि गुमराह होने वाले ज्यादा हैं, हिदायत पाने वाले कम हैं, है ना। इसलिए युदिल्लु अल्लाह ताला भी इसके जरिए से कसीरन बहुतों को गुमराह करता है, वयहदी भी कसीरा, और बहुतों को अल्लाह ताला इसके जरिए से हिदायत देता है। अब ये युदिल्लु ये गुमराही है, यानी शर जो है उसका खालिक भी अल्लाह है और खैर का खालिक भी अल्लाह है, दोनों का खालिक अल्लाह है। इससे हमको इस आयत से ये बात भी समझ में आई है ना, यानी इससे असल में उन लोगों का इनकार होता है दुनिया में, वो मजाहिब जो शर और खैर के खालिक को तफरीक करते हैं, वो कहते हैं खैर का खालिक जो है वो अलग है और शर का खालिक अलग है। मसलन जो पारसी मजहब है उसमें, जो ईरानियों का मजहब था उसमें दो खुदाओं का तस्वुर था, अहरमन और यजदा। तो उनका ये कहना था कि अहरमन जो है वो शर का खालिक है और यजदा जो है वो खैर का खालिक है, और एक अंधेरे का खालिक है और एक उजाले का खालिक है। तो इसलिए आप देखते हैं जो आग परस्त होते हैं पारसी लोग, वो आग की पूजा करते हैं, क्योंकि वो क्या करते हैं कि वो आग का खालिक अलग है, वो खैर का खालिक अलग मानते हैं, शर का खालिक अलग मानते हैं। और हमारा क्या अकीदा है कि दुनिया में जो खैर है उसको भी अल्लाह ने पैदा किया, जो शर है उसको भी अल्लाह ने पैदा किया है। खैर के पैदा करने में भी अल्लाह की हिकमतें हैं और शर के पैदा करने में भी अल्लाह ताला की हिकमतें। इसलिए हम जब दुआ करते हैं तो दुआ में क्या हम कहते हैं, मिन शर्री मा खलक, अल्लाह ने जो शर पैदा किया है उससे भी हम पना चाहते हैं। हाँ, वो हिकमत होती है, शर पैदा करने की भी अल्लाह ताला की कोई ना कोई हिकमत होती है, लेकिन हम उससे पना, इसलिए हम दुआ में भी कहते हैं ना कैसे हैं, मिन शर्री मा करैत, अल्लाह ताला ने जो तू फैसला किया है उसके अंदर अगर मेरे लिए कोई शर है तो मैं उससे तेरी पनाह चाहता हूँ, तेरे फैसले के शर से पनाह चाहता हूँ मैं। तो खैर और शर दोनों का खालिक अल्लाह है, गुमराह भी अल्लाह करता है, हिदायत भी अल्लाह देता है। लेकिन जाहिर सी बात है इससे पहले भी ये बात बहुत तफसील से आ चुकी है कि अल्लाह ताला गुमराही और हिदायत इन दोनों के लिए अल्लाह ताला ने कुछ उसूल और जाब्ते बनाए हैं। तो जिसको गुमराह करता है वो मुस्तहिक था गुमराही का, इसलिए उसको गुमराह करता है। अल्लाह ने इसको गुमराह कर दिया, ऐसा नहीं कि अल्लाह ने गुमराह करके उस पर जुल्म किया है, उसने ऐसे आमाल किए थे जिसकी वजह से वो गुमराही का मुस्तहिक हो गया था। वो कुरान पढ़ रहा है, वो ये मिसालें पढ़ रहे हैं, उसने अपने अकीदे की इस्लाह नहीं की, अपने दिल के अंदर इखलास नहीं पैदा किया, वो हिदायत के तलब में कुरान नहीं पढ़ रहा, तो गुमराही उसकी बढ़ती चली जा रही है जब वो कुरान पढ़ रहा है। तो जो गुमराही को तलाश करेगा कुरान मजीद ही को अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी गुमराही का सबब बना देगा, अगर दिल में इखलास नहीं। इसलिए युज़िल्लु बिही कहा, इसके जरिए से भी, यानी वो मिसालें जो कुरान मजीद में बयान की गई हैं। इससे क्या पता चला कि बाज लोग कुरान पढ़ करके भी गुमराह हो जाते हैं। बिही कहा ना, इसके जरिए से, ये बड़ा अहम लफ्ज है बिही, इसके जरिए से अल्लाह गुमराह करता है, इन्हीं मिसालों के जरिए से अल्लाह गुमराह कर देता है। तो अगर दिल में इखलास नहीं होता है, दिल में तकवा नहीं होता, तकवा क्या है, वो हिदायत की हुसूल के लिए पहली शर्त अल्लाह ने करा दिया हुदल लिल मुत्तकीन की, कुरान मजीद में हिदायत किन लोगों के लिए, तकवा वालों के लिए। तो जिसके दिल में तकवा नहीं होता, जिसके दिल में इखलास नहीं होता और वो लाहियत के साथ हिदायत हासिल करने के लिए कुरान नहीं पढ़ रहा, उसको कीड़े ही निकालना है, उसको गलतियां ही ढूंढना है, उसको इनकार ही करना है,
फिर अल्लाह ताला इसी कुरान के जरिए से बहुतों को गुमराह कर देता है, वो यहदी भी कसीरा और बहुतों को हिदायत देता है। अल्लाह के नबी सल्लम के जमाने में ये वाज़े हो गया, भाई कुरान सुन तो रहा था अबू जहल भी, सुन रहे थे अबू तालिब भी, सुन रहे थे अबू सुफियान भी, सुन रहे थे जो है हजरत उमर भी, हजरत उस्मान भी, अबू लहब भी सुन रहा था। कुरान एक ही था जो सुन रहे थे, लेकिन अंदर का जो स्ट्रक्चर होता है ना दिल का, वो कैफियत अलग थी। तो जिनकी कैफियत कबूल करने वाली थी, जिनकी कैफियत इखलास वाली थी, यानी वो जिनका दिल जो है उन जमीनों की तरह था जो पानी को जज्ब करके और बरकतें अपने दिल से जमीन जो है निकालती है, तो जिनका दिल वैसा था उनके लिए कुरान हिदायत का सामान बन गया। लेकिन जिनके दिल में कजी थी, टेढ़ापन था, इखलास नहीं था, तकवा नहीं था, यही कुरान उनकी गुमराही का सबब बन गया। तो अल्लाह ताला बहुतों को गुमराह करता है, व यहदी बिही कसीरा, और बहुतों को हिदायत देता है इस कुरान के जरिए से। तो यहाँ हिदायत से मुराद कौन सी है? हिदायत तौफीक। बहुत शुरू में सूरह फातिहा में मैंने आपको बताया था कि हिदायत जो है वो दो तरह की होती है, एक हिदायत इल्म होती है और एक हिदायत तौफीक होती है। तो हिदायत इल्म यहाँ पे मुराद नहीं, हिदायत इल्म तो सबके लिए है, कुरान मजीद इल्मी तौर पे सबको सीधा रास्ता दिखाता है, पर इस सीधे रास्ते, इस आयतों को पढ़ करके हिदायत पर आने की तौफीक किसको मिलती है? जिसको अल्लाह ताला चाहता है, जिसके दिल में इखलास होता है। तो यहाँ यहदी से मुराद क्या है? हिदायत तौफीक, या जिसको हमने कहा था हिदायत अमल। तो ये तो मैं पहले इससे पहले बयान कर चुका हूँ कि जो ये मिसालें हैं, इनके अगर अल्लाह ताला की कोई बात है वो हमारे दिमाग से टकरा रही है, हमारी अकल को समझ में नहीं आ रही, तो हमारा रवैया ये होना चाहिए कि हम अल्लाह ताला की बात को तस्लीम करें, और कसूर हमारी अक्ल का है। अगर अल्लाह ताला का इल्म कामिल है, हमारी अक्ल नाकिस है, तो जरूरी नहीं कि अल्लाह अपने इल्म की बुनियाद पर कोई बात कहे तो हमारी अक्ल को वो समझ में भी आ जाए। तो कहीं अक्ल से कोई बात टकराए तो हमको अल्लाह की बात को ले लेना है, अपनी अक्ल को छोड़ देना है। बाकी मिसालें जो हैं अल्लाह ताला कुरान मजीद में जो बयान करता है उनके बारे में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि तिल्कल अमसालु नज़रिबुहा लिन्नास वमा याक़िलुहा इल्लल आलिमून। की जो मिसालें हमने बयान की हैं, नज़रिबुहा लिन्नास, हम इसको लोगों के लिए बयान करते हैं, वमा याक़िलुहा इल्लल आलिमून, लेकिन इसको समझने वाले कौन होते हैं? अहले इल्म, इल्म वाले, जिनके पास मालूमात होती है उनको समझ में आता है। मिसालें हर किसी की समझ में नहीं आती। हाँ, अब ये मान लीजिए यहाँ पे मच्छरी की मिसाल बयान की गई, अब हमको तो मुमकिन है कि ऐसा लगे कि मच्छर जैसी हकीर चीज अल्लाह ताला ने उसकी मिसाल बयान कर दी, लेकिन जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की करामतों को जानता है, अल्लाह ताला की मखलूक में जो अल्लाह ताला की करामतें हैं, वो ये समझ सकता है कि मच्छर कोई हकीर चीज नहीं है। हाँ, यानी आज तक के दुनिया में तकरीबन 3500 से ज्यादा मच्छरों की किस्में पाई जाती है। हम समझते हैं कि मच्छर जो है वो कोई मामूली सा कीड़ा है, लेकिन आप देखें दुनिया में सबसे ज्यादा, मोस्ट किलिंग, सबसे ज्यादा इंसानों का कत्ल करने वाला जानदार कौन है? मच्छर। मैंने अभी जल्द ही एक रिपोर्ट पढ़ी थी, ये माइक्रोसॉफ्ट के जो बानी है, क्या नाम है उनका, अरे भाई जो बिल गेट्स नाम है, क्या नाम है उसका भाई? हाँ, बिल गेट्स ही नाम है ना। तो उन्होंने कोई मच्छरों के खिलाफ जो है वो एक कंपेन छेड़ करके रखी हुई थी, तो उसमें उन्होंने एक पूरी, मैं इंशाल्लाह वो मौका मिलेगा तो मैं, हाँ बिल गेट्स ही, तो वो मुझे मौका मिलेगा तो मैं आपको बताऊंगा कि इंसानों को कत्ल करने वाले कौन कौन लोग हैं। पहले नंबर पे मच्छर था, यानी दुनिया में हर साल लाखों लोग मर जाते हैं सिर्फ मच्छरों के काटने की वजह से। वो ये चीजें हो सकता है वो उस जमाने के जो मुशरिकीन थे उनको नहीं पता था ना। अल्लाह फरमाया वमा याकिलुहा इल्लल आलिमून, कि ये जो मिसालें हैं ये इल्म वाले जानते हैं। एक तो इल्म वो है जो कुरान और सुन्नत के अंदर मौजूद है, और एक इल्म क्या है? साइंस, टेक्नोलॉजी। अब जब साइंस का दौर आया और मच्छरों पर जब जो है वो रिसर्च होने शुरू हुई, तो पता चला मच्छर जिसको हम बहुत हकीर से एक मखलूक समझते हैं, ये इतनी खतरनाक है। खतरनाक ही कही, एक बार देखे दुनिया में कितने सारी बीमारियां जो है वो डेंगू, मलेरिया और बेशुमार किस्म की बीमारियां जो है वो मच्छरों की वजह से होती हैं। हाँ, और ये मच्छर जो हम इंसानों को काटते हैं, यानी दूसरे नंबर पे इंसान है, इंसानों को कत्ल करने वाले इंसान दूसरे नंबर पे, यानी इंसान इंसान को उतना नहीं मारते जितना मच्छर इंसानों को मारते थे। और बल्कि बास तहकीकात में तो ये बात भी आई कि मच्छर जो है वो जमीन पर 10 करोड़ साल से रह रहा है, 10 करोड़ साल से वो जमीन पर रह रहा है। और बहुत सारी मच्छरों के बारे में जो तफसीलात हैं, वो आप कभी विकीपीडिया खोल करके मच्छरों के बारे में पढ़ें कि 5-6 माह की उसकी उम्र होती है। हाँ, बाज लोगों ने लिखा कि उसके 3 दिल और दिमाग होते हैं, 2 आंखें होती हैं, और उसकी आंखों में जो है वो तकरीबन 1000 लेंसेज होते हैं, और वो बहुत मुख्तलिफ सिमतों में मच्छर जो है वो देख सकता है।
और एक मच्छर जो है वो 1 सेकंड में 1000 मरतबा अपना पर मारता है, और इसके बावजूद वो जो है 1 घंटे में सिर्फ 1 से 1.5 मील का फासला तय कर पाता है, और एक ही वक्त में जो है मच्छर जो है 200 अंडे देता है। उसकी जो सुइयां होती हैं जिनसे वो इंसानों को चुभोता है, वो भी अल्लाह ताला की कुदरत का बहुत बड़ा करिश्मा है। यानी वो आप जानते ना कि मच्छरों में सिर्फ जो मादा मच्छर होती है वो सिर्फ इंसान का खून पीती है, और वो कितने जो है जो उसको मतलूबा खून चूसना है जो उसके लिए जरूरी है बस उतना ही खून वो पीती है, गैर जरूरी खून नहीं पीती, क्योंकि उसको जो अपने अंडों को पैदा करने के लिए उसको खास तौर से जो है वो कुछ अज्जा की जरूरत होती है जो सिर्फ इंसान के खून में उसको मिलते हैं, तो वो खून इसलिए पीती है। और वो एक तरह से उसके अंदर सुन करने का भी मादा होता है, तो जब वो अपनी सुई चुभो रही होती है, वो निडल जो होता है उसको वो चुभो रही होती है, तो इंसान को चुभाते वक्त पता नहीं चलता है, और वो बहुत कितना जबरदस्त तरीके से, कभी आप डिस्कवरी के जो प्रोग्राम होते हैं मच्छरों के बारे में वो देखिए। तो ये तो बहरहाल एक साइंस का मौजू है, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि अल्लाह ने फरमाया कि इन मिसालों को इल्म वाले समझ पाते हैं। तो जब मच्छरों के बारे में साइंसी तहकीकात हुई और मच्छरों के बारे में मालूमात करना शुरू किया अल्लाह ताला ने, तो पता चला कि ये तो फिर बहुत जबरदस्त किस्म की मखलूक है, हम इसको नहीं पहचानते। इसीलिए अल्लाह ने मच्छर की मिसाल दी है, हमारी नजर में मच्छर हकीर होगा लेकिन अल्लाह की कोई मखलूक हकीर नहीं है। चीज कमतर कोई जमाने में कोई बुरा नहीं कुदरत के कारखाने में। हमको लगता है मच्छर छोटी सी मखलूक है, मच्छर कोई छोटी मखलूक नहीं है, बड़ी एक खतरनाक किस्म की मखलूक है, और फिर उसके अलग अलग जो है वो किस्में जो पाई जाती है वो भी अपनी खतरनाकी के एतबार से एक तनव्वु अपने अंदर रखती है। तो जो ये अल्लाह मिसालें बयान करता है, ये मुशरिकीन थे, इनको नहीं समझ में आया, जब साइंस के इल्म तरक्की की तो समझ में आई कि मच्छर भाई इतनी बड़ी चीज है, बल्कि एक तो बहुत बड़ी बात ये भी होती है कि दुनिया से मच्छरों को खत्म कर दिया जाए कि नहीं खत्म कर दिया जाए, तो उस पर भी बड़ी लंबी मैंने देखा गुफ्तगु है बाज लोगों ने की है, और वो एक बड़ा सवाल है कि क्या मच्छरों को खत्म कर देने से, यानी बाज लोगों ने दावा किया कि दुनिया से अगर मच्छर खत्म कर दिए जाए तो दुनिया से इंसान भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि वो एक फूड चैन होती है ना, मच्छर किन चीजों क्या चीजें खाता है, फिर मच्छर को कौन खाता है, फिर वो किसको खाता है, फिर उससे फूड चेन मिल करके जो है इंसानों तक के पहुंचती है। तो मच्छर खत्म होगा तो जो मच्छरों से को खाने वाले जानवर हैं वो खत्म होंगे, तो फिर उनसे हमारी जो है वो खेती बाड़ी पर असर अंदाज होगा, फिर उससे इंसान भी खत्म हो जाएगा। तो बाज लोगों ने बाकायदे दावा किया कि दुनिया से अगर मच्छर खत्म कर दिए जाए तो इंसान खत्म हो जाएंगे। कहने का ये मतलब है कि अल्लाह ताला की कोई भी मखलूक हकीर नहीं है, अल्लाह ताला ने कायनात में जो भी पैदा किया है उसके पीछे एक हिकमत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की एक विजडम है अल्लाह ताला का, अल्लाह ताला ऐसी कुछ नहीं करता, लेकिन जो इल्म वाले हैं वो इसको समझते हैं। और मुशरिकीन वो इनका एतराज ये था कि ये तो अल्लाह ताला ने हकीर हकीर चीज़ों की मिसाल की अपने कलाम के अंदर बयान कर दी, फरमाया वमा युज़िल्लु बिही इल्लल फासिकीन, अल्लाह बहुतों को गुमराह करता है लेकिन जिनको अल्लाह गुमराह करता है वो क्या है, वमा युज़िल्लु बिही इल्लल फासिकीन, अल्लाह सिर्फ फासिकों को इसके जरिए से गुमराह करता है। देखिए मैंने बताया ना, अल्लाह गुमराह तो करता है लेकिन गुमराह जो कर देता है अल्लाह जिसको, तो उसने क्योंकि गुमराही का रास्ता चुना था, वो हिदायत पर नहीं आना चाहता था, तो उसकी मर्जी के हिसाब से अल्लाह उसको गुमराह कर देता है। फासिकीन, फिस्क का मतलब क्या होता है, फिस्क का मतलब होता है बाउंड्री क्रॉस करना, हद से गुजर जाना, तो फासिकीन का मतलब होता है हद से गुजर जाने वाले लोग, हाँ हद से गुजर जाने वाले लोग फासिकीन, तो निकल जाना या गुजर जाना, तो फासिक का मतलब होता है वो शख्स जो अल्लाह ताला की इताअत से निकल गया। अब फासिक जो है वो दो तरह का होता है, फिस्क जो है वो दो तरह का होता है, एक होता है फिस्क असगर और एक होता है फिस्क अकबर। फिस्क असगर यानी छोटा फिस्क और फिस्क अकबर यानी बड़ा फिस्क। फिस्क का आमतौर पर हम तर्जुमा करते हैं गुनाह, तो गुनाह जो है वो दो तरह का होता है, कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जिसके जरिए से बंदा इस्लाम ही से बाहर निकल जाता है, तो इस्लाम से बाहर निकल गया तो ये बड़ा फिस्क है, यह आदमी काफिर हो गया। और एक होता है छोटा फिस्क, यानी बंदा इस्लाम से तो बाहर नहीं निकला लेकिन अल्लाह ताला की इताअत का जो दायरा था, अल्लाह ताला की इताअत के जो हुदूद थे, उन हुदूद से बाहर निकल गया हो। यहाँ पर जो कहा वमा युज़िल्लु बिही इल्लल फासिकीन, यहाँ पे कौन लोग मुराद है, वो लोग जो इस्लाम के दायरे से बाहर निकल गए, क्योंकि किन लोगों के बारे में बात हो रही है, अल्लाह ने फरमाया फअम्मल्लज़ीना कफरू, वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, तो कुफ्र करने वाले लोग कौन है, फासिकीन अकबर, बड़े फासिक लोग हैं जो इस्लाम के दायरे से बाहर निकल गए। तो फरमाए वमा युज़िल्लु बिही इल्लल फासिकीन, ये कि अल्लाह ताला जो अल्लाह की इताअत से निकलने वाले लोग हैं, हुदूद को तजावुज करने वाले लोग हैं, अल्लाह की तय करदा बाउंड्री को जो लोग क्रॉस कर जाते हैं, अल्लाह फिर उनको गुमराह कर देता है। तो इससे हमको ये भी समझ में आया कि जो लोग अल्लाह ताला के हुदूद का रियायत नहीं करते, अल्लाह ताला उनको गुमराही में मुब्तला कर देता है। कुरान मजीद में ये मौजू बहुत सारी जगहों पे बयान हुआ, जैसे बहुत मशहूर आयत है, इससे पहले भी कई मरतबा ही है, फलम्मा रागू अज़ागल्लाहु कुलूबहुम, कि जब उन्होंने टेढ़ा रास्ता इख्तियार किया, वो टेढ़े हुए, तो अल्लाह ताला ने उनके दिल को भी टेढ़ा कर दिया। आज इस आयत से फिर एक मरतबा हम लोग देख लेते हैं आयत को ऊपर से,
इन अल्लाह ताला ला यस्ताही नहीं शर्माता अय्यज़रीबा मसलम मा बऊज़तन कि अल्लाह ताला किसी मच्छर की मिसाल दे दे, फमा फौकहा या उससे बड़ी कोई चीज़ या उससे कमतर कोई चीज़ की मिसाल दे दे। फअम्मल्लज़ीना आमनू तो ईमान वाले क्या करते हैं, फयालमून उनको पता होता है अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम कि उनकी रब की तरफ से हक है, वो फौरन उसको तस्लीम कर लेते हैं। वअम्मल्लज़ीना कफरू और जो कुफ्र करने वाले हैं, इसलिए मैंने कहा कि यहाँ पे फासिकीन से मुराद काफिरीन है क्योंकि वो लोग फिसके अकबर यहाँ पे मुराद है क्योंकि यहाँ पे काफिरों की बात हो रही है। वो अम्मल लदीना कफरू तो जो लोग कुफर करने वाले हैं, फयकूलून मादा अरादल्लाहु बिहादा मसला वो कहते हैं अल्लाह ताला इस मिसाल के जरिए से क्या इरादा चाहते हैं, क्या चाहता है अल्लाह। युजिल्लु भी कसीरा अल्लाह ताला बहुतों को इससे गुमराह कर देता है, व यहदी भी कसीरा और बहुतों को हिदायत देता है। जो अल्लाह ताला की इनायतों में गौर करते हैं, इन मिसालों में गौर करते हैं, उनके लिए हिदायत के दरवाजे और ज्यादा अल्लाह ताला खोल देता है। वमा युजिल्लु भी इल्ला फासिकीन और अल्लाह ताला सिर्फ फासिकों को गुमराह करता है। इस आयत में हमारे लिए भी जो है वो एक बड़ी नसीहत की बात यह है कि अहले हक को कभी भी हक बोलने से नहीं शर्माना चाहिए। जब अल्लाह ताला हक बोलने से नहीं शर्माता तो अहले हक को भी हक बोलने से नहीं शर्माना चाहिए। एक दाई है वो इस्लाम की तरफ दावत देते हुए लोगों को अल्लाह ताला की फरमाबरदारी की तरफ बुलाते हुए नहीं शर्माना चाहिए। अल्लाह नहीं शर्माता तो बंदों को भी नहीं शर्माना चाहिए। हमारे यहाँ दावत में बहुत मरतबा जो है वो शर्म होना और हया होना ये रुकावट बन जाती है ना। कई मरतबा ऐसा होता है, ये देखने में आता है कि भाई आप मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जा रहे हैं, आपके दोस्त अहबाब खड़े हुए हैं, ये दोस्त अहबाब जो कभी गुनाह की तरफ बुलाते हुए आपको नहीं शर्माते। कई मरतबा होता है ना कि एक आदमी जो है वो नाफरमान है, गुनाहगार है और वो जा रहे हैं फिल्में देखने के लिए, तो अपने एक ऐसे दोस्त को जो फिल्म नहीं देखता उसको थिएटर की तरफ बुलाते हुए वो नहीं शर्माता, बुला लेता है वो। लेकिन वही दोस्त नमाज पढ़ने के लिए जा रहा है और उसके गुनहगार दोस्त बैठ करके मस्जिद जमाए हुए, तो वो शर्माता है कि मैं कैसे बोलूं मेरे साथ मस्जिद में चलो नमाज पढ़ने के लिए। हक की दावत देते हुए सच बात बोलते हुए इंसान को शर्माना नहीं चाहिए क्योंकि अल्लाह ताला भी नहीं शर्माता। हमारी नजर में भी हिदायत होनी चाहिए कि बंदों को हिदायत मिले, अगर उसके लिए थोड़ा सा हमको अपनी हया को ताक पर रख देना पड़े तो हया को ताक पर रखना पड़ेगा। जैसे देखिए अज़वाजे मुतहरात की मिसाल कितनी अच्छी है। अज़वाजे मुतहरात जो है वो उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो पर्सनल अपने मामला थे, हाँ घर के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो उनके साथ सलूक था उसको बयान किया। अब कोई भी बाहया औरत जो है वो शर्माएगी ना उसके शौहर के साथ जो उसके ताल्लुकात होते हैं, वो बहुत एक प्राइवेट मामला होता है, उसको बयान करते हुए शर्माएगी। लेकिन क्योंकि ये अज़वाजे मुतहरात थी और वे चाहती ये थी कि, और अल्लाह ताला ने बल्कि इनको अपॉइंट किया था इस बात पर कि तुमको जो है नबी सल्लम की जो हमारी घरेलू जिंदगी होती है वो भी हमारे लिए उस्वा है और वो भी उम्मत के सामने आने चाहिए, तो अज़वाजे मुतहरात जो है वो अपनी प्राइवेसी कुर्बान करके, अपनी हया कुर्बान करके ऐसी बातें भी अल्लाह के नबी सल्लम की हमारे सामने रखती हैं जो उनके साथ रवैया अल्लाह के नबी का होता था कि जो आमतौर पर कोई बाहया औरत नहीं बयान करती। अच्छा जो वो हदीसों का इनकार करने वाले होते हैं वो बाज़ मरतबा ऐसी हदीसें ला करके देखते हैं, देखो अज़वाजे मुतहरात ये कैसे बयान कर सकती हैं, कोई भी बाहया औरत ये बात नहीं बयान करेगी, कोई बाहया औरत ये नहीं कहेगी अल्लाह के नबी सल्लम ने बोसा लिया बाज़ अज़वाजे मुतहरात को तो उन्होंने बयान किया, तो ये इस तरह की हदीसें ला करके या अल्लाह के नबी सल्लम की जो जो दूसरे मामला थे अपनी बीवियों के साथ हम बिस्तरी वगैरह के, वो अज़वाजे मुतहरात बयान कर देती है, तो ऐसी हदीसें दिखा करके ये समझाने की कोशिश की जाती है देखो हदीसें सब झूठी हैं, कोई भी बाहया औरत जो है वो ऐसी चीजें थोड़ी बयान करेगी, तो अल्लाह के नबी की बीवियों ने ऐसी चीजें कैसे कैसे बयान कर दी। भाई अल्लाह के नबी सल्लम की बीवियों का स्टेटस अलग था, अल्लाह के नबी की बीवियों के बारे में अल्लाह ताला ने पहले कुरान मजीद में फरमा दिया लस्तुम न कहदी मिन निसा, तुम दूसरी औरतों की तरह नहीं हो। उनको इजाजत थी कि अपनी हया को अपनी प्राइवेसी को कुर्बान करके नबी सल्लम की शख्सियत का ये पहलू भी उम्मत के सामने रखना है, तो वो नहीं शर्माई। तो खैर बहरहाल कहने की बात यह कि हक बात बोलते हुए शर्माना नहीं चाहिए। और इस आयत से हमको ये भी पता चला कि अल्लाह ने दुनिया में हर चीज के अंदर इबरत रखी है, कोई मखलूक जो है वो अल्लाह ताला की हकीर नहीं है, तो अल्लाह ताला की मखलूक में गौर करना चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान में जो आयतें जिनका बयान किया है उन पर गौर करना चाहिए और ये समझना चाहिए कि अल्लाह ने बयान किया तो जरूर उसके अंदर कोई हिकमत है, कोई वजह है। अल्लाह ताला ऐसी चीजों को बयान नहीं करता। अल्लाह की हर मखलूक चाहे हमको सामने से देखने में कितनी ही हकीर क्यों ना लगती हो, उसकी पैदा करने में कोई ना कोई हिकमत है। इसलिए ईमान वाले बंदी का सिफत ही कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ईमान वाले बंदों की क्या बयान की कि ये तफक्करून फी खल्क समावाती वल अर्ज़, अल्लाह ताला की मखलूक में ईमान वाले बंदे गौर करते हैं और जब वो गौर करते हैं तो उनकी जबान से क्या निकलता है, रब्बना मा खलक्त हादा बातिला, अल्लाह ताला तूने ये चीजें बातिल नहीं पैदा की। वही बात अन्नहुल हक कि ये चीजें हक है और वहां पर फरमाए कि ये चीजें अल्लाह ताला तूने कुछ भी बातिल पैदा नहीं किया, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी। इसलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला बड़ी बड़ी चीजों को देखने का भी हुक्म देता है, छोटी छोटी चीजों को भी हुक्म देता है। जैसे बड़ी चीजों में इबरत होता है वैसे छोटी चीजों में भी इबरत होती है। इवन हमारे जिस्म के छोटे से सेल में भी
अल्लाह ताला ने इबरत रखी है। तो छोटी चीज जो हमको दिखाई देती है इसमें भी बहुत सारी इबरत के हमारे सामान होते हैं। तो अहले ईमान को चाहिए कि वो अल्लाह की मखलूक में गौर करें, चाहे वो बज़ाहिर देखने में कितनी ही छोटी और हकीर ही क्यों ना पता चले, लेकिन उसमें भी अल्लाह ने हमारे लिए इबरत का सामान रखा होता है। الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك هم الخاسرون। ترجمہ پہلے ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں اس کا۔ الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك هم الخاسرون۔ اللہ تعالی فرما رہے ہیں کہ الذين ينقضون عهد الله، اب یہ فاسقوں کی صفت بیان کی جا رہی ہے۔ اللہ نے فرمایا قرآن مجید فاسقوں کو اللہ تعالیٰ ان مثالوں کے ذریعے سے گمراہ کر دیتا ہے۔ فاسق کون ہے؟ الذين ينقضون عهد الله، وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ سے کیا گیا اپنا عہد توڑ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ایک کیا گیا جو کانٹریکٹ ہے وہ اللہ تعالیٰ سے توڑ دیتے ہیں۔ من بعد ميثاقه، اس کو اللہ تعالیٰ سے جوڑنے کے بعد، یعنی اللہ تعالیٰ سے انہوں نے ایک وعدہ کیا ہے، انہوں نے ایک ٹائی اللہ تعالیٰ سے کی ہے، اللہ تعالیٰ سے ایک وعدہ کیا ہے اور اس کانٹریکٹ کو اللہ تعالیٰ سے کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں، عہد اللہ سے کیا گیا وعدہ توڑ دیتے ہیں۔ وَيَقْطَعُونَ، دوسری بات، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَل، دوسری صفت یہ بیان کی گئی کہ اللہ نے جن چیزوں کو ملانے کا حکم دیا ہے یہ اس کو کاٹ دیتے ہیں۔ تیسری چیز بیان کی گئی، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور یہ زمین پر فساد مچاتے ہیں۔ تو اللہ نے پہلے فرمایا کہ قرآن مجید میں ان مثالوں کے ذریعے سے اللہ فاسقوں کو گمراہ کرتا ہے۔ اب فاسقوں کی تین صفتیں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں۔ پہلا، الذین ينقضون، جو توڑ دیتے ہیں عہد اللہ، اللہ تعالیٰ کے عہد کو، من بعد ميثاقه، اللہ تعالیٰ سے اس عہد کو جوڑنے کے بعد، اس کو پختہ کرنے کے بعد۔ وسقا مطلب ہوتا ہے پختہ کرنا، تو اللہ تعالیٰ سے ایک پہلے عہد باندھتے ہیں پھر اس عہد کو توڑ دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے عہد سے کیا مراد ہے؟ اللہ تعالیٰ کے بہت سارے علماء نے بہت ساری اس میں باتیں کی ہیں، ساری باتوں کا خلاصہ یہ ہے اور جو راجح بات یہ ہے کہ وہ ساری چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے بندوں پر واجب کی ہیں، پورا کا پورا دین، اس میں اللہ کے حقوق بھی شامل ہیں، اس میں بندوں کے حقوق بھی شامل ہیں، وہ سارے اللہ کے وعدے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ وعدے ہم عالم ارواح میں بھی ہم سے لیے تھے، یعنی جو انسانوں کو پیدا کرنے سے پہلے اللہ سے وعدہ لیا گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے وعدہ لیا تھا انسانوں سے۔ پھر دنیا میں آنے کے بعد بھی ہم اللہ تعالیٰ سے وعدہ کرتے ہیں، جو لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ ہم پڑھتے ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ سے ایک وعدہ ہے۔ لا الہ الا اللہ اس بات کا وعدہ ہے کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کریں گے، اور محمد رسول اللہ اس بات کا وعدہ ہے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کسی کی اطاعت نہیں کریں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے مقابلے میں آپ کی نافرمانی کرتے ہوئے کسی کی اطاعت نہیں کریں گے۔ تو یہ وعدہ ہے۔ اب اس وعدے میں ساری چیزیں شامل ہو گئیں، اللہ کے حقوق بھی شامل ہو گئے، بندوں کے حقوق بھی شامل ہو گئے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ سے کیے گئے اپنے وعدوں کی پاسداری نہیں کرتے، ان کو نہیں نبھاتے، پہلی چیز۔ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ، اس کو دیکھیے، یہ جو ہے شیخ سعدی بہت مشہور مفسر ہیں، انہوں نے اس کے بارے میں لکھا ہے، وَهَذَا يَعُمُّ الْعَهْدَ الَّذِي بَيْنَهُمْ وَبَيْنَهُمْ، کی یہ ہر اس عہد کو شامل ہے جو بندے اور اللہ کے درمیان میں ہوتا ہے، اللہ اور بندوں کے درمیان میں۔ وہ سارے عہد یہ توڑ دیتے ہیں اور اس کی پرواہ نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کے جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں، جن چیزوں سے اللہ نے روکا ہے اس کا ارتکاب کرتے ہیں، اور ہر طرح کا عہد چاہے وہ اللہ سے کیا ہے، بندوں سے کیا، اس کو توڑ دیتے ہیں۔ دوسرا، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَل، کہ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو ملانے کا حکم دیا ہے اس کو کاٹ دیتے ہیں۔ اس سے کیا مراد ہے؟ امام شنقیطی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہاں پر تو اللہ تعالیٰ نے بیان نہیں فرمایا کہ وہ کون سی چیز ہے جس کو ملانے کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ يَقْطَعُونَ، وہ توڑ دیتے ہیں، مَا، اس چیز کو، أَمَرَ اللَّهُ، جس کا حکم اللہ نے دیا ہے، یوصل، کی اس کو جوڑا جائے۔ تو کون سی چیز ہے جس کو جوڑنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے؟ تو شیخ انکیتی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیا ہے جس کو یہ توڑتے ہیں، اور قرآن مجید کی دوسری آیت سے اس کی تائید ہوتی ہے۔ اللہ نے فرمایا، فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ۔ دیکھیے، یہاں پر بھی فساد کی بات ہے اور اس آیت میں بھی فساد کی بات ہے۔ تو ایک چیز ہے فساد کرتے ہیں، اور دوسرا، تُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ، ارحام کا مطلب ہوتا ہے رشتے، خونی رشتے، وہ رشتے جو ہمارے ماں باپ کی طرف سے ہوتے ہیں، یعنی ماں کی طرف سے جو رشتہ ہوتا ہے جس کو ہم ننیحال کہتے ہیں، اور باپ کی طرف سے جو رشتہ ہوتا ہے اس کو ہم ددھیال کہتے ہیں۔ تو ہمارا رشتہ اپنے ماں باپ سے ہوتا ہے، پھر ماں باپ کے توسط سے ہمارے بھائیوں اور بہنوں سے ہوتا ہے، پھر کچھ رشتے صرف ماں کی توسط سے ہوتے ہیں جو ننیحال کے رشتے ہوتے ہیں، جیسے ہمارے ماما ہیں، ہماری خالہ ہیں، ہمارے نانا نانی ہیں، اور وہ پورا ننیحالی رشتہ۔ اور دوسرا جو ہے وہ
अरहाम में से दूसरा वो जो बाप की तरफ से रिश्तेदारी होती है, चाचा है, फूफी है, दादा है, दादी है, और उनकी तरफ से रिश्ता है। तो रहीम के रिश्ते यानी वो रिश्ते जिनका ताल्लुक, रहीम का असल में मतलब होता है जो औरत वूम होते हैं ना, औरत का जो रहीम होता है जिसमें बच्चा पलता है। तो कुछ रिश्ते हमारी जिंदगी में, रिश्ते जो है ना वो एक तो अरहाम वाले रिश्ते होते हैं और एक रिश्ते वो होते हैं जो सहर वाले रिश्ते होते हैं, ससुराल वाले रिश्ते। तो ससुराल वाले रिश्ते यहाँ पे नहीं मुराद है, यहाँ पे अरहाम वाले रिश्ते मुराद है। जब भी कुरान मजीद में सिला रहमी का लफ्ज आपने सुना होगा, सिला का मतलब होता है जोड़ना और रहीम का मतलब होता है रिश्ता। तो सारे रिश्ते मुराद नहीं होते, जैसे वो जो रहीम कहा जाता है उसमें बीवी जो है वो रहीम वाला रिश्ता नहीं है, या बीवी के जरिए से जो रिश्ते बनते हैं, सास ससुर हैं, साले सालिया हैं, उनको भी हम उर्दू में रिश्ता कहते हैं, पर कुरान मजीद में सिला रहमी का लफ्ज आता है या रिश्तों को जोड़ने का लफ्ज आता है, तो उसमें वो ससुराल वाले रिश्ते मुराद नहीं होते। तो अरहाम और असहार ये दो अलग अलग लोग होते हैं। अल्लाह ने फरमाया जो उनसे उनके जो ससुराल, कोई ये नहीं समझे कि ससुराल वालों से रिश्ता तोड़ने में कोई हर्ज की बात नहीं है, उनसे हुस्ने सुलूक के अपने अलग तकाजे हैं। लेकिन कुरान मजीद में और अहादीस में जो बार बार रिश्तों को जोड़ने का हुक्म आता है, उससे कौन से रिश्ते मुराद होते हैं? वो हमारे खूनी रिश्ते जो बाय डिफॉल्ट हमने कायम किए, वो अल्लाह ताला ने हमको उन रिश्तों में जोड़ दिया है, उनको हम नहीं तोड़ सकते। बीवी से जो रिश्ता होता है क्योंकि वो हम कायम करते हैं, तो अल्लाह ताला ने उसको तोड़ने की इजाजत दी है, उसमें तलाक हो जाती है। लेकिन ये जो रिश्ते होते हैं हमारे खूनी रिश्ते, ये हमने खुद कायम नहीं किए हैं, अल्लाह ताला ने तय कर दिए कि फला तुम्हारा बाप होगा, फला तुम्हारी माँ होगी, फला तुम्हारा ननिहाल होगा, फला तुम्हारा ददियाल होगा, ये तुम्हारे भाई होंगे, ये तुम्हारी बहनें होंगी। ये अल्लाह ताला ने तय किया है, जो रिश्ते अल्लाह ने जिनमें हमको पैदा किया है उनको तोड़ने की अल्लाह ताला ने हमको इजाजत नहीं दी है। तो अल्लाह ने फरमाया कि ये फासिकों की, जिनको अल्लाह गुमराह करता है, उनका ही क्या तरीका है कि वो अल्लाह ने जिन चीजों को जोड़ने का हुक्म दिया है उनको तोड़ देते हैं। और कुरान मजीद की दूसरी आयत जो सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 22 है, इससे ये समझ में आता है कि ये रिश्तों को तोड़ने की अल्लाह बात फरमा रहे हैं कि ये रिश्तों को तोड़ देते हैं, और रिश्तों को तोड़ना बहुत बड़ा बहुत बड़ा बहुत बड़ा गुनाह है। यानी आप सोचिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस में पूछा गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़ा गुनाह, सबसे अल्लाह की नापसंदीदा चीज कौन सी है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया अलिशराक बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिर्क करना। पूछा गया शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह कतईयतुर्रहीम, रिश्तों को तोड़ना है, शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह बताएंगे। और इसी हदीस में अल्लाह के नबी से पूछा गया सबसे बड़ी नेकी, अल्लाह की महबूब चीज कौन सी, तो अल्लाह के नबी फरमाया कि अल्लाह ताला पे ईमान लाना, और ईमान के बाद जब पूछा गया सबसे महबूब नेकी कौन सी, तो फरमाया रिश्तों को जोड़ना। तो रिश्तों को जोड़ना बहुत बड़ा सवाब का काम है, इसके लिए मुस्तकिल जो है वो एक दर्स दरकार है कि हम सिला रहमी की बात करें। यहाँ सिर्फ ये बात देखें कि गुमराह लोगों की, फासिकों की जो सिफात बयान की जा रही है, उसमें एक सिफत क्या बयान की जा रही है, रिश्तों को तोड़ना, कि ये रिश्तों को तोड़ते हैं। रिश्ता तोड़ने वाले अच्छे लोग नहीं होते, गुमराह होने वाले लोग हैं रिश्ता तोड़ने वाले। हाँ, हमारे जमाने, अब हमारा तो दौर ऐसा है कि हमारे दौर में रिश्ता तोड़ने को बड़ा गुनाह समझना तो दूर की बात है, रिश्ता तोड़ने को गुनाह ही नहीं समझा जाता है, बल्कि बाज लोग तो फख्र करते हैं, जैसे लगता है बहुत बड़ा कारनामा किया रिश्ता तोड़ करके। आपको ऐसे लोग भी दुनिया के अंदर मिल जाएंगे जो बोलेंगे मेरा चाचा है 10 साल हो गए उसकी दहलीज पर कदम नहीं रखा, जैसे लगता है कितनी बड़ी नेकी का काम कर दिया। बोले मेरा भाई है लेकिन 10 साल से बात नहीं की, सलाम करता तो जवाब नहीं देता, फख्र से बोलते हैं लोग, जैसा लगता है कितना बड़ा नेकी का काम किया है। अल्लाह के बंदो, रिश्ता तोड़ना बहुत बड़ा गुनाह है, और ये फासिकों की अलामत अल्लाह ताला ने यहाँ पे बयान फरमाई। तो पहला ये कि अल्लाह ताला से किया गया है तोड़ देते हैं, दूसरा ये कि रिश्ते तोड़ते हैं। अलबत्ता इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनसे इब्ने जरीर ने एक रिवायत नकल की है, अय्यू सलामिन अल ईमान वल अरहाम, कि अल्लाह ताला ने किस बात को जोड़ने का हुक्म दिया है, ईमान को और अरहाम को। यानी ईमान को जोड़ करके रखो अपने दिल से और रिश्तों को जोड़ करके रखो, तो ये ईमान को भी तोड़ देते हैं और रिश्तों को भी तोड़ देते हैं। तो फरमाया वही उफसिदू नफिल, दूसरी चीज अल्लाह ने जिन चीजों को जोड़ने का हुक्म दिया है उसको तोड़ देते हैं, वही उफसिदू नफिल अर्ज, और जमीन पर फसाद मचाते हैं। जमीन पर फसाद मचाने का मतलब क्या होता है? जमीन पर फसाद मचाना, सबसे बड़ा फसाद तो जमीन पर क्या है, अल्लाह की नाफरमानी करना। हाँ, अल्लाह, क्योंकि अल्लाह की इताअत क्या है, जमीन पे इस्लाह के लिए सबसे जरूरी कि जमीन पर अल्लाह की इताअत की जाए, क्योंकि जब जमीन पर अल्लाह की नाफरमानी होती, कोई भी नाफरमानी, नमाज छोड़ना भी फसाद है, रोजे छोड़ना भी फसाद है, शिर्क करना भी फसाद है, क्योंकि दुनिया में जो अजाब आता है, अल्लाह ने क्या फरमाया कि कुरान की कैसे वायत है कि जमीन व आसमान पे जो फसाद, ज़ाहर अल फसाद फिल बर्री वल बहरी बीमा कसबत ऐदिन नास, इस तरह के अल्फाज है ना, कि जमीन फिल बर्री वल बहर, खुश्की और तरी में फसाद जाहिर हो गया, क्यों, लोगों की, लोगों के गुनाह की वजह से, लोगों की अपनी कमाई की वजह से।
तो हमारे यहाँ जब फसाद कहा जाता है ना, तो फसाद से सिर्फ मुराद ये होता है किसी के बंदे के हक पर डाका डालने को ही हम फसाद समझते हैं। किसी की जान मार देना, किसी का माल छीन लेना, हम इसको ही फसाद समझते हैं। और जो एक पीस होता है दुनिया के अंदर, एक अमन वाला माहौल होता है, हुकूक वाला, उसमें खलल डालने को हम फसाद समझते हैं। और जब फसाद खा जाता है तो हमारे समझ में ही नहीं आता कि फसाद जो है उससे मुराद अकीदे का भी फसाद है। अकीदे का फसाद दुनिया का सबसे बड़ा फसाद है, क्योंकि सबसे बड़ा फितना क्या है? सबसे बड़ा फितना अल्लाह के साथ शिर्क करना है। शिर्क करते हैं ये सबसे बड़े फसादी दुनिया के अंदर, मुशरिक हैं, काफिर हैं, अल्लाह के नाफरमान हैं। जो नमाजें छोड़ रहे हैं वो भी जो है ना, वो फसादी है। क्योंकि जब बंदा गुनाह करता है तो अल्लाह का अजाब आता है, फिर अल्लाह का अजाब जब आता है तो वो जो गुनाह कर रहे हैं वो भी उसकी लपेट में आते हैं, और वो जो गुनाह बेचारे नहीं कर रहे हैं लेकिन तादाद में छोटे हैं वो भी फिर लपेट में आ जाते हैं। अल्लाह फरमा बत तो कुफितन ला तुसीबन लदीना गलम मिनकुम खासा, उस फितने से डरो जो सिर्फ जालिमों को आकर के नहीं पकड़ेगा। जब वो फितना आता है तो उसके शिकार वो भी हो जाते हैं जो जुल्म तो नहीं कर रहे थे, लेकिन जब मुआशरे में अक्सरियत जालिमों की हो जाती है और अजाब आता है तो फिर उसका शिकार वो लोग भी होते हैं। फिर अल्लाह ताला उनकी नियतों के हिसाब से उनका हिसाब करेगा। जैसे हदीस के अंदर आता है कि जो है एक फौज जो है वो मक्का के करीब हमला करने के लिए आ रही होगी, काबा पर, मक्का काबा ढाने के लिए, मक्का पे हमला करने के लिए, अल्लाह उसको धसा देगा। तो सहाबे किराम ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें तो बहुत सारे लोग ताजिर होंगे और दूसरे लोग भी होंगे, बाजार वाले भी होंगे, वो तो हमला करने के लिए नहीं आ रहे थे। तो अल्लाह ताला फरमाए सुबह बासून आला नहीं आती ही, उनको उनकी नीयतों पर उनको उठाया जाएगा। तो जमीन पर फसाद ये भी है, शिर्क भी फसाद है। अल्लाह ताला से कुरान मजीद में फरमाया कि तुम वकातिलुम हत्तला तकुना फितनतुम व यकुनु दीनु कुल लिल्लाह, इस तरह के अल्फाज है ना, कुल्लु लिल्लाह, इस तरह के अल्फाज है कि उनसे कताल करो, लड़ाई करो, कब तक के? तब जब तक के जमीन पर कोई फितना बाकी ना रह जाए और इबादत सिर्फ अल्लाह की जाए। तो देखिए शिर्क को जो है फितना कहा गया। तो जो मुशरिकीन हैं ये सबसे बड़े फसादी हैं, काफिर जो है वो सबसे बड़े फसादी हैं। फिर जो फासिक हैं, अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, नाफरमानी चाहे वो अल्लाह ताला की जो अवामिर है, जिन चीजों को करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है उसको तर्क करना भी फसाद है। नमाज नहीं पढ़ रहे, रोजा नहीं रख रहे, और अल्लाह ने इस्तेदात दी है, हज नहीं कर रहे हैं, वालदेन के साथ उसने सुलूक नहीं कर रहे, पड़ोसियों के साथ अच्छा रवैया नहीं रख रहे और रिश्तेदारियां तोड़ रहे हैं, ये भी फसाद है। या अल्लाह ने जिन चीजों को हराम किया है उनको कर रहे हैं, उन पर अमल कर रहे हैं, ये भी फसाद है। शराब पी रहे हैं, जिना कर रहे हैं, जुआ जुआ खेल रहे हैं, हराम खा रहे हैं, सूद का कारोबार कर रहे हैं, ये सारे लोग फसाद है। तो फसाद की एक जहत ये है अल्लाह की नाफरमानी, और दूसरी जहत ये भी है कि अल्लाह के बंदों के जो हकूक हैं वो सल्ब कर लेना, किसी का माल छीन रहे हैं, किसी की जान पर हमला कर रहे हैं, किसी को कत्ल कर दे रहे हैं, किसी पर तोहमत लगा रहे हैं, किसी को गालियां दे रहे हैं, किसी की इज्जत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो फसाद के अपने बहुत सारे मानी है। तो फासिकीन की एक किरदार कशी यहाँ पे की गई, उसके किरदार को वाजे किया गया कि अल्लाह से किया गया है निभाते नहीं है, उसको तोड़ देते हैं, और अल्लाह ने जिन चीजों को जोड़ने का हुक्म दिया है, ईमान और रिश्तेदारियां, उनको तोड़ देते हैं और जमीन पर फसाद मचाते हैं। उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग हकीकत में खसारा उठाने वाले, ये लोग नुकसान उठाने वाले। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमा दिया है कुरान मजीद के अंदर कि दुनिया में सारे के सारे इंसान खसारा उठाएंगे, सिर्फ वो लोग खसारे से बचने वाले हैं जो ईमान लाएंगे, जो अमल सवाले करेंगे, जो हक की तलकिन करेंगे और सब्र की तलकिन करेंगे। उलाइका हुमुल खासिरून, यहाँ उलाइका और हुम से मिलकर के एक चीज बन रही तख्सीस, की हकीकत में खसारा उठाने वाले लोग यही हैं, यही लोग हैं। या इसलिए हम तर्जुमा जब करेंगे उलाइका हुमुल खासिरून, तो हम तर्जुमा करेंगे कि यही लोग हैं जो खसारा उठाने वाले। अब कैफ़ तकफुरून बिल्लाहि वकुंतुम अमवातन फाहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुर्जऊन। आयत का तर्जमा हम लोग देख लेते हैं पहले। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे कैफ़ तकफुरून बिल्लाह, तुम कैसे अल्लाह का इनकार करते हो। ये कैफा ताज्जुब के लिए, कैफ तकफुरून बिल्लाह, तुम कैसे अल्लाह का इनकार कर सकते हो। वकुंतुम अमवातन, जबकि तुम मुर्दा थे, अमवात थे, फअहयाकुम, तो उसने तुमको जिंदा किया, सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो तुमको उसने वो दोबारा तुमको मौत देता है, सुम्मा युहयीकुम, फिर दोबारा तुमको पैदा करेगा, सुम्मा इलैहि तुर्जऊन, फिर तुमको लौट करके उसी की तरफ जाना है। वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ि जमीअ, वही है जिसने तुम्हारे लिए वो सब कुछ पैदा किया जो जमीन में है। अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए जो कुछ भी जमीन में है वो सब उसने तुम्हारे लिए पैदा किया है। ये खलक़ लकुम की तफ़सीर हम इससे पहले भी देख चुके थे। हाँ, वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ि जमीअ, अल्लाह ही ताला ने तुम्हारे लिए जो कुछ भी जमीन पर है उसने ही तुम्हारे लिए पैदा किया है।
मस्तवा इला समा फसवाहुन नसबा समावात, फिर वल्ला रब्बुल आलमीन अर्श पर मुस्तवी हुआ या आसमान का उसने कसद किया। अभी दोनों बातें इंशाल्लाह ताला आगे आएंगी। सुमस्तवा इला समा, फिर वो आसमानों के ऊपर बुलंदी पर वो मुस्तवी हो गया या उसने आसमानों का कसद किया। फसवाहुन सब असमावात, फिर उनको ठीक ठीक बना दिया सात आसमान। वह हुआ बिकुल्ली शईन अलीम, वो हर चीज का जानने वाला है। तो अल्लाह ने फरमाया कैफ तकफुरून बिल्लाह, तुम कैसे अल्लाह का इनकार करते हो। कैफा असल में इस्तेफाम के लिए आता है। एक इस्तेफाम का मतलब होता है किसी चीज के बारे में सवाल करना, किसी चीज को समझने के लिए कोई सवाल करना। तो आमतौर पे कैसा जब हम बोलते हैं तो उसका मतलब क्या होता है, हम सामने वाले से उसकी कैफियत जानना चाहते हैं। पर इस्तेफाम कभी कभी इनकार के माने में आता है, ताज्जुब के लिए आता है कि तुम कैसे इनकार कर सकते हो। जो एक्सप्रेशन है इस आयत का ना, वो ये कि तुम कैसे इनकार कर सकते हो, किसका इनकार कर रहे हो। तक फुरूना बिल्ला, तुम अल्लाह का इनकार कैसे कर सकते हो। कुन तुम अमवातन, तुम तो मय्यित थे, मुर्दा थे। अमवात मय्यित मुर्दा जिसको कहते हैं, तो तुम मरे हुए थे, मुर्दा थे। मुर्दा से दो मानी है, पहला तो ये कि जो एक नॉन एग्जिस्टेंस है कि तुम मौजूद नहीं थे, तुम थे ही नहीं सिरे से, उसने तुमको पैदा किया। कुन तुम अमवातन, तो तुम मरे हुए थे यानी तुम नहीं थे। तो मुर्दा आदमी क्या होता है, वो गायब हो जाता है ना। तो इंसान के मौजूद ना होने को मौत से ताबीर किया गया कि तुम कुछ नहीं थे। जैसे कुरान में फरमाया हल अता अल इंसान ही मिन दहरी लम यकुन शैअन मज़कूरा, कि इंसान पर एक दौर ऐसा भी गुजरा है जब वो कोई काबिले जिक्र चीज नहीं था, यानी वो था ही नहीं, सिरे से एग्जिस्ट ही नहीं करता था, तो तुम नहीं थे, उसको अमवात कहा गया। और दूसरी बात मुफस्सिरीन ने कही है कि जो इंसान जिन मादों से पैदा होता है, जो स्पर्म है जिससे वो पैदा होता है, वो क्योंकि मुर्दा होता है इसलिए उसको मुर्दा, या वो जिन चीजों से बनता है, यानी इंसान का खून और वो जो उसके आजा है वो सारे मिट्टी से बनते हैं, तो मिट्टी जो है उसके अंदर कोई जिंदगी नहीं होती है, तो उसको जो है मुर्दा से ताबीर किया गया। कुन तुम अमवातन, कि तुम मुर्दा थे। फ़ाहियाकुम, तो उसने तुमको जिंदगी दी, माँ के पेट में तुमको जिंदगी दी। सुम्मा युमीतुकुम, फिर दोबारा तुमको वो मौत देगा। सुम्मा युहयीकुम, फिर दोबारा तुमको वो पैदा करेगा। यानी दो मौतें हैं और दो जिंदगी हैं। पहले इंसान जो है वो बिल्कुल मुर्दा था, वो काबिले उसका वजूद ही नहीं था, फिर उसको जिंदगी दी, फिर उसने पूरी दुनिया में जिंदगी गुजारी। सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो आखिर तुमको दुनिया के अंदर मौत देगा। सुम्मा युहयीकुम, फिर तुमको दोबारा पैदा किया जाएगा, जिंदा किया जाएगा क़यामत के दिन। ثم الیہ ترجعون, फिर उसके बाद तुमको उसी की तरफ लौट करके जाना है। तो तुम इनकार किसका कर रहे हो, जरा ये भी तो देखो। यानी तुम किसका, ये अल्लाह का इनकार दो मानों में, एक तो अल्लाह के वजूद का इनकार कर रहे हो। अगर अल्लाह ताला नहीं मौजूद है तो फिर ये जो सिलसिला जिंदगी और मौत का है ये किसका है, एक सवाल ये किया जा रहा है कि तुम कह रहे हो अल्लाह नहीं मौजूद है तो फिर ये कौन है जो जिंदा कर रहा है चीजों को, फिर पैदा कर रहा है, फिर रिस्क दे रहा है, फिर मार रहा है, फिर वो पैदा करेगा। इस सिलसिले को एक्सप्लेन कैसे करोगे, इसका तुम्हारे पास क्या एक्सप्लेनेशन है। अगर अल्लाह ही मौजूद नहीं है तो फिर ये कर कौन रहा है। ये यानी इतनी कायनात हो रही है, मौत और जिंदगी का एक सिलसिला चल रहा है, और ये बहुत ताज्जुब खेज और बहुत पेचीदा एक सिलसिला है। यानी आप यही सोचे ना, जो अल्लाह ने फरमाया फअहयाकुम, अल्लाह ने तुमको जिंदा किया, तुम कुछ भी नहीं थे, इंसान कुछ भी नहीं था, अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में वजूद में लाने के लिए जो एक पूरा सिस्टम बनाया है, एक औरत और मर्द का मिलना और फिर उससे एक नए इंसान का वजूद में आना, ऐसा खूबसूरत सा इंसान, ऐसा जहीन, ऐसा फतीर, ऐसा जो है वो सलाहियतों का मालिक इंसान, कैसे अल्लाह ताला उसको एक हकीर सी शय से खूबसूरत इंसान की शक्ल में ढाल देता है। छोटा सा एक नौ महीने का वक्फा होता है और एक चीज जो मौजूद ही नहीं थी दुनिया के अंदर, अल्लाह ताला कैसे उसको वजूद देता है। अहयाकुम, उसने तुमको हयात दी, कैसे तुम इनकार कर सकते हो। यानी सिर्फ जो इंसान के वजूद में आने के मराहिल है, और ये कुरान मजीद का एक बहुत बड़ा मौजू है, एम्ब्रियोलॉजी जो है वो इंसान के वजूद में आने के जो मराहिल है वो कुरान मजीद का एक बहुत बड़ा मौजू है। बहुत सारी जगहों पर इस पर बात होती है कि वो एक हकीर से, नुतफे से कैसे एक इंसान, खूबसूरत इंसान की शक्ल में अल्लाह ताला उसको वजूद दे देता है। तुम उस अल्लाह का इनकार कैसे कर सकते हो, तुम ये कैसे कह सकते हो कि सब कुछ अपने आप हो रहा है, इसके पीछे कोई ताकत नहीं है, इसके पीछे कोई कुव्वत नहीं है, ये महज एक इत्तेफाक है, महज एक हादसा है जिसके इंसान वजूद में आ गया। हादसे ऐसे तो नहीं होते, इतने परफेक्ट हादसे तो नहीं होते। तुम अपनी जिंदगी पे गौर करोगे तो तुमको समझ में आएगा तुम अल्लाह का इनकार नहीं कर सकते। और अल्लाह के इनकार का एक पहलू अल्लाह ताला की कुदरत का इनकार है। किस कुदरत का इनकार, कि वो मरने के बाद इंसान को दोबारा पैदा नहीं कर सकता, ये भी अल्लाह ही का इनकार है। यानी जो बास का इनकार था, जो मुशरिकीन कहते थे कि हम मट्टी हो जाएंगे, तो मट्टी होने के बाद हमको कौन जिंदा कर सकता है, तो तुम कैसे अल्लाह के बास का, अल्लाह की कुदरत का इनकार कैसे कर सकते हो, जबकि तुम ये मान रहे हो कि तुम मुर्दा थे, अल्लाह ने इसको तुमको पैदा किया। यानी ये खास पस मंजर वो भी है
कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताते थे कि मरने के बाद तुमको पैदा किया जाएगा तो मजाक उड़ाते थे कि ये तो कैसे हो सकता है, ये तो बड़े पागलपन वाली बात है, मरने के बाद कोई दोबारा कैसे पैदा किया जा सकता है, जब हम कुछ नहीं होंगे, हमारी हड्डियां सड़ गल जाएंगी, हम मट्टी बन जाएंगे, तो हमको दोबारा कैसे पैदा किया जाएगा। अल्लाह फरमा रहे तुम पहले भी तो कुछ नहीं थे, अब तो बहरहाल तुम्हारी हड्डियां, तुम्हारा गोश्त, तुम्हारा जिस्म इस मट्टी में मिला हुआ एक वजूद तो है तुम्हारा, पहले तो तुम्हारा सिरे से कोई वजूद ही नहीं था, तुम एग्जिस्ट ही नहीं करते थे, फिर अल्लाह ताला ने तुमको पैदा कर दिया बगैर नॉन एग्जिस्टेंस के स्टेटस से, तुमको एक एग्जिस्ट करने वाले स्टेटस में अल्लाह ताला लेकर के आ गया। तो अब जब तुम एग्जिस्ट करते हो, तुम्हारे जिस्म के आज़ा, तुम्हारी हड्डियों के चूरे, वो सब जमीन पे मौजूद हैं, तो अल्लाह ताला फिर दोबारा तुमको क्यों नहीं पैदा कर सकता। पहली मरतबा तखलीक तो मुश्किल होती है, तो जिसने पहली मरतबा, हम अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, पर हमारे एतबार से पहली मरतबा किसी चीज को बनाना दूसरी मरतबा बनाने से ज्यादा मुश्किल होता है। तो जिसने पहली मरतबा पैदा कर दिया और तुम मानते हो कि उसने तुमको पहली मरतबा पैदा किया है ना, ये जो मुशरिकीन जो मुखातब है असलन वहां के, वो पहली मरतबा की तखलीक के मुनकिर नहीं है, पहली मरतबा में मान रहे कि अल्लाह पैदा कर सकता है, दूसरी तखलीक का इनकार कर रहे हैं। तो अल्लाह फरमा रहे तुम इनकार कैसे कर सकते हो, ये बड़े ताज्जुब की बात है, ये बड़े इस्तेजाब की बात है, ये बड़ी हैरत की बात है। अल्लाह ताला एक हैरत का इजहार कर रहा है, एक ताज्जुब का इजहार कर रहा है कि जब तुम कुछ नहीं थे तो तुम ये मानते हो कि अल्लाह ताला ने तुमको पैदा किया, और फिर ये बोल रहे हो कि दोबारा मर जाओगे तो अल्लाह तुमको नहीं पैदा कर सकेगा, कैसे अल्लाह का इनकार कर सकते हो। ये कुरान मजीद का जो है ना वो एक बुनियादी मुकदमा है बासबाद अल मौत के हवाले से, मरने के बाद जो जिंदा होना है उसके हवाले से। कुरान मजीद में कई आयतें आपको मिलेंगी जहां पे ये बात कही जाती है कि भाई जब तुम कुछ नहीं थे तो अल्लाह तुमको पैदा कर दिया, तो अब तुम हो जमीन पे, तुम्हारी हड्डियां सड़ गल गई हों लेकिन बहरहाल वो जमीन में तो मौजूद हैं, तो अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है कि तुमको दोबारा पैदा कर दे। तो अल्लाह पैदा भाई वैसे भी तो अल्लाह ताला चाहता तो तुमको नया जिस्म दे करके, क्योंकि रूह तो तुम्हारी मट्टी नहीं मिलती ना। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ये बात भी बयान की कि तुम ये कहते हो कि हम तो मर करके मिट्टी हो जाएंगे, तो तुम मर करके मिट्टी नहीं होते, तुमको तो हमारे फरिश्ते अपने कब्जे में ले लेते हैं। कुल यतवफाकुम मलकुल मौत अल्लज़ी वुक्किला बिकुम, तुम मट्टी नहीं होते। उन्होंने फरमाया कालू अइदा दललना फिल अर्दी आइन्ना लफी खल्किन जदीद, जब हम गुम हो जाएंगे मट्टी में तो क्या हमको दोबारा पैदा किया जाएगा। वो उनका एतराज था कि जब मट्टी में गुम हो गए तो दोबारा कैसे पैदा किया जाएगा। अल्लाह ने बड़ा खूबसूरत उसका जवाब दिया सूरह सजदा में, कुल यतवफाकुम मलकुल मौत अल्लज़ी वुक्किला बिकुम, कि तुम जो है तुम मट्टी नहीं होते हो। ये जो तुम बार बार ये कहते हो कि हम मट्टी हो जाएंगे, तो तुम मट्टी नहीं होते, ये तुम्हारा जिस्म मिट्टी हो जाता है, और तुम जो हो तुम्हारा जिस्म नहीं है। वो तुम्हारा जिस्म तो जिंदगी में बदलता रहता है, इंसान का जो जिस्म है उसके जो आज़ा हैं ये तो चेंज होते रहते हैं, है ना। इंसान की जो न्यूरो सेल्स हैं उसके अलावा जो उसके सारे जिस्म के सेल्स हैं वो रीजनरेट होते रहते हैं, और जो पुराने सेल जो हैं वो 6 महीने साल भर में, खून जो है वो 6 महीने के अंदर चेंज हो जाता है, हड्डियां 6 महीने में चेंज हो जाती हैं। तो इंसान के जो जिस्म के सेल्स हैं वो तो खत्म ही होते रहते, सिर्फ उसके दिमाग के जो सेल्स हैं वो अपनी असली हालत में बाकी रहते हैं। जिस्म जो है हमारा वो तो हमारे रूह का ठिकाना है, मट्टी जो होता है वो जिस्म होता है, मट्टी रूह नहीं होती। अल्लाह ने फरमाया तुम मिट्टी नहीं होते, ये तवफाकुम मलकुल मौत अल्लज़ी वुक्किला बिकुम, जो फरिश्ते हैं मौत के वो तुमको अपने कब्जे में ले लेते हैं, तुम्हारी रूह थोड़ी मट्टी में मिलती है, वो तो अल्लाह के कब्जे में होती है। अल्लाह ताला चाहे तो उस रूह को नया जिस्म भी दे सकता है, कोई अल्लाह ताला के लिए मुश्किल नहीं, पर अल्लाह ताला उसी जिस्म को तुम्हारे जिंदा करेगा जो दुनिया के अंदर था। तुम इसका इनकार करते हो ना कि तुम्हारी हड्डियां कैसे जमा कर दी जाएंगी, अल्लाह ताला उन हड्डियों को जमा करेगा। ला उक्सिमु बियौमिल क़ियामा वला उक्सिमु बिनफ्सिल लवामा अयहसबुल इंसान वला नजमा इदामा बला क़ादिरीन अला अन नुसव्विया बनाना, कि इंसान ये समझता है कि हम उसकी हड्डियों को जमा नहीं कर सकेंगे, हम तो उसकी पोरों को भी दुरुस्त करने पे कादिर हैं, और अल्लाह ताला ये करके दिखाएगा कयामत के दिन, उसी मट्टी से, उसी हड्डी से, उसी जिस्म से दोबारा तुमको पैदा करेगा। जब पहली मरतबा तखलीक के इनकार तुम नहीं करते तो कई फतकफुरून नबिल्लाह, अल्लाह की कुदरत का कैसे इनकार कर रहे हो कि वो तुमको दोबारा पैदा नहीं कर सकेगा। वहुवल्लज़ी खलकलकुम मा फिल अर्ज़ी जमीअ, और वही है जिसने तुम्हारे लिए पैदा किया उन तमाम चीजों को जो जमीन पर है। ये लकुम पर हमने बहुत सारी बातें की हैं, ये बड़ा बाना खेज लफ्ज है। इसमें एक चीज और जो है लकुम से समझ में आती है, वो ये कि जमीन पर जो कुछ भी मौजूद है वो अल्लाह ने हमारे लिए पैदा किया। इसका मतलब ये है कि जमीन में हर चीज जो मौजूद है हमारे लिए हलाल है, हर चीज जो जमीन पर है वो हमारे लिए हलाल है। जैसे बहुत सारे सवाल आते हैं ना, मौलाना फलाक चीज खा सकते कि नहीं खा सकते, झींगा खा सकते कि नहीं खा सकते, केकड़ा खा सकते कि नहीं खा सकते, और फला जानवर खा सकते कि नहीं खा सकते। तो इसमें एक उसूल याद रखना चाहिए कि हर चीज जो जमीन पर मौजूद है उससे फायदा उठाना हमारे लिए हलाल है, उससे खाना हलाल और उससे हर तरह का फायदा उठाना हलाल, सब कुछ हलाल है। अब अगर कोई कहता है कि फला चीज हराम है तो हराम के लिए दलील देनी पड़ेगी। अल्लाह ने सब कुछ हलाल किया है और जो हराम थी उनको बता दी कि फला फला चीजें हराम है। जानवरों में बता दिया जो खबीज जानवर है वो हराम है,
जो पंजे से शिकार करने वाले हैं और जो दरिंदे हैं वो हराम है। तो अल्लाह ताला ने हराम चीजें बता दी, उन हराम चीजों के अलावा जमीन पे जो कुछ भी है वो हलाल है। तो अब कोई बोले इस हदीस में बताओ झींगा कहाँ पर हलाल है, भाई अल्लाह ने फरमाया खलकलकुम, तुम्हारे लिए जो कुछ भी जमीन में पैदा किया गया उसमें झींगे भी आ गए, तो कहाँ से लोगों ने निकाले झींगा मकरूह है या केकड़ा मकरूह है, भाई अल्लाह ने कह दिया तुम्हारे लिए है, तो हर वो चीज जो जमीन पर है वो हमारे लिए यानी हमारे लिए हलाल है। हाँ, इसको कहते हैं कि असल चीज मबाह है, यानी अशिया में असल इबाहत है। हम एक दो उसूल बयान करते हैं कि चीजों में असल इबाहत है, यानी हर चीज हलाल है जब तक उसके हराम होने की दलील ना मिले, इसके बरखिलाफ हर इबादत हराम है जब तक उसके हलाल होने की दलील ना मिले। इबादत वाली कोई चीज होगी तो उसके हलाल होने की दलील देनी पड़ेगी कि अल्लाह उसके रसूल ने ये इबादत की हो, वरना अदरवाइज हर इबादत अल्लाह से की इबादत आप नहीं कर सकते जब तक उस इबादत की कोई दलील ना मिल जाए। बाकी खानों पीने की चीजें में हर चीज आप खा सकते हैं, हर चीज आप पी सकते हैं जब तक कि उसके हराम होने की दलील ना मिल जाए। और कोई बोले कि इसकी क्या दलील है, तो उसकी दलील ये आयत है हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ी जमीआ, कि जमीन में जो कुछ भी है सब का सब तुम्हारे लिए पैदा किया गया, यानी तुम्हारे फायदे के लिए पैदा किया गया है। एक अल्लाह ताला एहसान भी जता रहे, एक अल्लाह अपनी कुदरत भी बता रहे कि अल्लाह की कुदरत भी कि दुनिया में देखो अल्लाह ने कितनी चीजें पैदा की हैं, और एहसान भी जता रहे कि जो कुछ तुम फायदा उठा रहे हो किसने दिया है तुमको, फल जो तुम खा रहे हो, सब्जियां जो तुम खा रहे हो, अनाज जो तुम खा रहे हो, वो सब अल्लाह ही ने तुम्हारे लिए पैदा किया है। ये तुम्हारे एक इंसान का एक स्पेशल स्टेटस भी तय किया जा रहा है कि तुम कायनात तुम्हारे लिए पैदा की गई है। और ये कितनी बड़ी बात है कि अल्लाह को जमीन पर तुमको बसाना था, आगे की आयतों में आएगा कि हमने जमीन पर एक खलीफा भेजना है, तो अल्लाह ने तुम्हारे आने से पहले तुम्हारे लिए जमीन पर ही एहतमाम किया है। सुम्म इस्तवा इलस्समा, फिर अल्लाह ताला मुतवज्जे हुआ आसमान की तरफ। इस्तवा की जो है वो दो माने उलमा ने बयान किए, एक तो इस्तवा का मतलब अला वर्तफा, इस्तवा के माना अला वर्तफा। कुरान मजीद में उलमा ने लिखा है कि इस्तवा जो है वो तीन मानों में इस्तेमाल होता है। वैसे तो पहला इस्तवा का मतलब होता है किसी चीज का कामिल हो जाना, मुकम्मल हो जाना, जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आता है वलम्मा बलग अशुद्दहु वस्तवा, जब हजरत अशुद्दहु वस्तवा, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बालिग हो गए अपनी यानी जवानी की उम्र को पहुंच गए और ठीक ठाक हो गए, मुकम्मल हो गए। नहीं, बच्चा जो उसके अंदर बहुत सारे नुक्स होते हैं और जब इंसान जवान होता है तो गोया कि वो मुकम्मल हो जाता है। तो इस्तवा जब बगैर किसी सिला के आता है, यानी इस्तवा के आगे कुछ नहीं है ना यहाँ पर वस्तवा, तो वो मुकम्मल होने के माना में आता है। और कभी इस्तवा जो है वो उसके बाद आला आता है, ये जो किसी भी फेल के बाद जो एक हर्फ आता है ना उसको सिला कहते हैं। तो कभी कभी इस्तवा के बाद कोई हर्फ नहीं होता, कभी कभी इस्तवा के बाद आला होता है। तो इस्तवा के बाद जब आला हो तो इसका मतलब होता है बुलंद होना, इस्तवा अलल अर्श हम कहते हैं ना, अल्लाह ताला अर्श के ऊपर बुलंद हुआ। तो एक होता है इस्तवा का मतलब बुलंद होना, और तीसरा मतलब इस्तवा का होता है जब उसके साथ इला आ जाए तो उसमें कसद के माने भी पैदा हो जाते हैं, यानी बुलंद होने के साथ साथ इरादा करने के माने भी पैदा हो जाते हैं उसके अंदर। तो इसका सुम्मस्तवा इला समा, अल्लाह ताला समा पर मुस्तवी हुआ, इसके दो माने हम कर सकते हैं। एक तो ये कि अल्लाह ताला आसमान की तरफ बुलंद हुआ, और दूसरा ये कि अल्लाह ताला ने आसमान का कसद किया। और दोनों माने को मिला भी सकते हैं, जो तज़मीन जो मैंने समझाया था आपको कि कभी फेल के बाद कोई हर्फ आ करके उसके मानी में एक एक्स्ट्रा माने पैदा कर देता है। तो अल्लाह ताला बुलंद हुआ, और फिर इला के जरिए से बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला मुतवज्जे हुआ आसमानों की तरफ, फसव्वाहुन्ना, तो उनको ठीक ठाक किया। सवा सवा हमने देखा था, सवा का मतलब होता है बराबरी, फसव्वाहुन्ना, तो अल्लाह ताला उनको ठीक ठीक क्या कर दिया, सब आसमावात, सात आसमान अल्लाह ने बना दिए, यानी अल्लाह ताला ने सात आसमान बराबर बना दिए, उनको तख्लीक भी कर दिया, उनको दुरुस्त कर दिया। हाँ, उनके अंदर अल्लाह ताला ने कोई कमी नहीं छोड़ी। तो कुरान मजीद में ये मजमून भी जो है वो बहुत सारी जगहों पर बयान हुआ। अल्लाह ने फरमाया कुल अइन्नकुम लतकफुरूना बिल्लज़ी खलक़ल अर्ज़ फ़ी यौमैन, कि क्या तुम इनकार करते हो उस अल्लाह का जिसने दो दिनों के अंदर जमीन पैदा की, वतजअलून लहु अंदादा, और उसका शरीक बनाते हो, ज़ालिका रब्बुल आलमीन, वो तो सारे जहानों का रब है, वजअला फीहा रवासिया, और उसने ज़मीन पर मेखे गाड़ दिए हैं, वबारक फीहा, और उसमें बरकतें दी हैं, वक़द्दर फीहा अक़वातहा, और उसके अंदर छुपा दी है अनाज, फी अरबाती अय्याम, चार दिनों के अंदर, सवाअन लिस्साइलीन, ये सवाल करने वालों के लिए, सवा का तर्जुमा मुझे नहीं याद आ रहा है। सुम्मस्तवा इलस्समा, फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ, वही दुफानुन, और आसमान जो है वो धुआं था, फ़काल लहा वलिल अर्ज़ी तिया तौअन अव करहा, तो अल्लाह ने आसमान से और ज़मीन से कहा कि तुम आओ, चाहो तो इताअत करते हुए आओ या नापसंदीदगी के साथ आओ, तो उन्होंने कहा हम इताअत करते हुए आते हैं। तो अल्लाह ताला ये बयान करना चाह रहा है कि ये यहाँ पे आयत हम फिर से सामने रखते हैं तो समझ में आएगी बात, कि अल्लाह का तुम इनकार कर रहे हो, अल्लाह ने तुमको मरने के बाद जिंदा किया, सारी कायनात अल्लाह ने पैदा की। हाँ, यानी एक तो ये कि अल्लाह के एहसान की कितनी बड़ी नाशुक्री है कि अल्लाह ने इतना सब कुछ तुम्हारे लिए पैदा किया और तुम उसकी कुदरत का इनकार कर रहे हो, उसका खा करके
और उसी के ना उसकी नाफरमानी कर रहे हो। और एक ये कि अल्लाह ने इतना इतना जमीन और आसमान बना दिए, तो जमीन और आसमान की तखलीक मुश्किल चीज है या तुमको मरने के बाद दोबारा पैदा करना मुश्किल चीज है? ये भी कुरान मजीद का एक मुकदमा है। और कई कुरान मजीद की आयतों में जो है ये बात बयान की गई कि तुम कहते हो अल्लाह तुमको मरने के बाद दोबारा जिंदा नहीं कर सकेगा। जरा तुम अपनी निगाहें उठा करके अल्लाह ताला की तखलीक की तरफ तो देखो। जिस अल्लाह ने जमीन और आसमान बनाए इतने बड़े बड़े, जिस अल्लाह ने जो है वो आसमान पर सूरज को चमका दिया और जमीन पर मुख्तलिफ तरह के नबातात उगा दिए, उस अल्लाह के बारे में तुम कहते हो कि अल्लाह तुमको दोबारा पैदा नहीं कर पाएगा। अल्लाह ताला ने इसलिए कुरान मजीद में क्या फरमाया, अंतुम अशद्द खल्कन अम इस्समाउ बनाहा रफअ समकहा फसव्वाहा व अग्तश लैलहा व अखरज ज़ुहाहा वल अर्ध बाद ज़ालिका दहाहा। कुरान में ये लंबी आयत है, अल्लाह ने उसमें क्या फरमाया, अंतुम अशद्द खल्कन अम इस्समाउ बनाहा, कि जरा बताओ कि तखलीक के एतबार से तुमको पैदा करना ज्यादा मुश्किल था या आसमान और जमीन को पैदा करना मुश्किल है? अल्लाह के लिए तो कुछ भी मुश्किल नहीं है, लेकिन तुम ये कहते हो कि अल्लाह तुमको दोबारा नहीं पैदा कर सकेगा और ये कहते हो जमीन और आसमान अल्लाह ने पैदा किए, तो बताओ अंतुम अशद्द खल्कन अम इस्समाउ बनाहा, तुम ज्यादा मुश्किल हो पैदा करने के एतबार से या आसमान? अल्लाह ने आसमान बनाया, रफअ समकहा फसव्वाहा, उसकी बुलंदी को अल्लाह ताला ने ऊंचा कर दिया और उसको ठीक ठाक किया, वह अग्तश लैलहा वह अखरज ज़ुहाहा, और उसकी रात को अल्लाह ने तारीख बनाया और उसके दिन को निकाला, वल अर्द बाद अदाली का दहाहा, और जमीन को जो है वो बिछा दिया, अखरज मिनहा माआहा व मरआहा, उससे पानी अल्लाह ने निकाले और उससे चारा अल्लाह ने निकाला, वल जिबाल अरसाहा, और पहाड़ों को मजबूत मेघों की तरह अल्लाह ताला ने जो है वो गाड़ दिया, मताअ लकुम वली अनआमिकुम, ये सब तुम्हारे लिए है और तुम्हारे जानवरों के फायदे के लिए, फ़ाइज़ा जाअति तामतुल कुबरा, तो जब बड़ी आफत आ जाएगी। ये सारा सब कुछ बयान करने का मकसद क्या, कयामत, उसको तामतुल कुबरा कहा। तो एक तो ये है कि तुम अल्लाह का इनकार कर रहे, एक एहसान फरामोशी वाली बात कही गई है कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए इतना सब कुछ बनाया और तुम अल्लाह का इनकार कर रहे हो। दूसरा, अल्लाह ताला की कुदरत दिखाई नहीं दे रही तुमको, जिस अल्लाह ने जमीन और आसमान बनाए तुम कह रहे हो कि तुमको मरने के बाद वो दोबारा जिंदा नहीं कर सकेगा, तो इससे एक नाशुकरी की तरफ भी इशारा है इन आयतों में, और इससे जो है वो इस तरफ भी इशारा है कि जब अल्लाह आसमान और जमीन को, जो इतनी अजीम मखलूकात हैं, वो बना सकता है, तो तुम ये कैसे कहते हो कि मरने के बाद तुमको दोबारा वो पैदा नहीं कर सकेगा? तो सात जमीनें, सात आसमान अल्लाह ताला ने बताए हैं, ये आसमान कौन से, हमको जो है पहला आसमान तो हमको दिखाई देता है, इसके ऊपर भी सात आसमान है और वो अल्लाह ताला ने उसको बराबर बनाया है। जमीनों के बारे में भी कुरान मजीद में आता है, मिनल अर्दि मिस्लहुन, कि अल्लाह ताला ने सात जमीनें भी बनाई हैं, तो अल्लाह ताला ने सात आसमान बनाए। हदीस के अंदर आता है कि जो आदमी किसी का एक बालिश अगर जमीन हड़प लेता है, एक बिल्लस जिसको हम कहते हैं, तो उसको सात जमीनों का तौक पहनाया जाएगा। तो हदीसों से भी, कुरान से भी पता चलता है कि जमीन और आसमान साथ साथ अल्लाह ताला ने बनाए, उसकी कैफियत क्या हमको नहीं पता, वो चीज़ें हमारी नज़रों से ओझल है, बल्कि जो पहला ही आसमान है ये इसकी वसत इतनी है कि हम उसको भी नहीं देख सकते, लेकिन जो तख्लीक करने वाला है, क्योंकि उसने बताया है कि आसमान है, तो हमको आसमान की वजूद को भी तस्लीम करना चाहिए। बहुत सारे जो मुल्हिदीन हैं और फलासफा हैं, जो साइंस के नज़रियात से बहुत मुतासिर हुए, उन्होंने कहा कि आसमान से जैसे कोई चीज़ ही नहीं है, आसमान जो है हमको जो दिखाई देता है बस हमारी हद नज़र है, लेकिन अल्लाह ताला ने बताया कि आसमान है तो हमको आसमान मानना चाहिए, है ना। कोई चीज अगर हमारे मुशाहदे में नहीं तो हम उसका इनकार तो नहीं कर सकते, जो चीज हमको दिखाई नहीं दे रही, हम इल्म की बुनियाद पर तो इतना कह सकते हैं कि हमको पता नहीं है, लेकिन हम वो है ही नहीं, इसका हम कैसे कह सकते हैं कि वो है ही नहीं है? और जिसके पास इल्म है, जब वो ये कह रहा है कि है, तो हमारे पास इनकार करने की वजह नहीं है। तो जिस कायनात के खालिक ने बताया कि आसमान वजूद रखता है, तो हमारे पास तो कोई वजह नहीं कि हम खालिक के बताने के बावजूद उसका इनकार कर दें। तो उसने कहा सात जमीनें, तो हम सात जमीनों को भी मान लेते हैं कि सात जमीनें कैसे हैं, उसकी कैफियत अल्लाह ताला बेहतर जानता है। वह हुआ बिल्कुल लिशे इन अलीम, और वो हर चीज का इल्म रखने वाला है। देखिए, मैंने बताया इससे पहले भी कि अल्लाह ताला की सिफतों का जो है वो बड़ा अहम मामला है, कि वो अकीदे की बात चल रही हो या ईमान की बात चल रही हो, अखलाक की बात चल रही हो, अल्लाह की सिफतों से अल्लाह ताला अपने कलाम को खत्म करता है आयतों को। वह हुआ बिकुल शैइन अलीम, और अल्लाह ताला हर चीज का इल्म रखने वाला है। यहाँ अल्लाह ताला के लिए सिफत इल्म साबित हुई। जब भी अल्लाह ताला का कोई नाम आएगा ना, ये भी कसूल है जो अल्लाह ताला के नामों के हवाले से, कि अल्लाह ताला का नाम जहां कहीं आएगा वहां दो चीजें साबित होती हैं। एक तो अल्लाह का नाम साबित हो जाता है, और दूसरा उस नाम, वो नाम अल्लाह ताला की किसी सिफत पर भी दलालत कर रहा होता है। तो ये अल्लाह का नाम भी साबित होता है और अल्लाह की सिफत भी साबित होती है। तो फरमाया वो हुआ बिकुल्ली शैइन अलीम, अल्लाह ताला अलीम है, तो अलीम में अल्लाह का नाम भी साबित हो गया कि अल्लाह के नामों में से एक नाम क्या है, अलीम। और दूसरा अल्लाह ताला की सिफत इल्म साबित हो गई, अल्लाह ताला इल्म वाला है, इल्म अल्लाह ताला की एक सिफत है। तो जहां भी अल्लाह का नाम आएगा, नाम अपने साथ साथ एक और चीज साबित करता है, वो क्या है, अल्लाह की सिफत। और ये सिर्फ अल्लाह ताला, इसलिए उलमा जो है ना एक उसूल बयान करते हैं
कि अस्माउल्लाह ताला आलामुन व औसाफुन, अल्लाह ताला के जो नाम होते हैं इसको लिख लें, कायदा बड़ा प्यारा है, अस्माउल्लाह ताला आलामुन, कि अल्लाह ताला के जो नाम है वो नाम भी होते हैं और वस्फ भी होते हैं। जैसे हम दुनिया में किसी का अगर नाम बयान करते हैं, मतलब कोई आदमी है उसका नाम शरीफ है, तो जब हम कहते हैं फला आदमी शरीफ है तो उसकी कोई सिफत बयान करना मकसूद नहीं होता ना, सिर्फ उसका नाम बयान करना, यानी वो एक लफ्ज जो एक नाउन है, एक इस्म है फला चीज के लिए, शरीफ है उसकी जात पे सिर्फ दलालत करता है। इंसान का जो नाम होता है वो सिर्फ उसकी जात पे दलालत करता है, उसकी सिफत पे दलालत नहीं करता। जैसे शरीफ आदमी को आपने कहा शरीफ, किसी आदमी का नाम शरीफ है तो आपने कहा शरीफ आ गया, तो मकसद क्या होता है, बस उसकी जात को बयान करना मकसूद होता है, शरीफ बोल करके उसको शराफत का सर्टिफिकेट देना मकसूद नहीं होता। क्योंकि इंसानों के जो नाम है वो क्या होते हैं, सिर्फ उनके जात पर दलालत करने वाले थे, उनके औसाफ पर दलालत करने वाले नहीं होते। पर अल्लाह का नाम क्या है, वो अल्लाह की जात पे भी दलालत करता है, अल्लाह की सिफत पे भी दलालत करता है। ये बहुत अकीदे का अहम मसला है, क्योंकि बहुत सारे गुमराह फिरके जो है वो कहते हैं अल्लाह का नाम सिर्फ उसकी जात पे दलालत करता है, कोई वस्फ नहीं बयान करता। वो कहते हैं अलीमुम बिला इल्मी, अल्लाह अलीम है बगैर इल्म के। वो कहते हैं जब बस अल्लाह का नाम अलीम है, उससे अल्लाह का इल्म नहीं मुराद है। आप सोचिए इस तरह की भी गुमराहियां इस उम्मत के अंदर हुई हैं, मोतजिला और दूसरे जो गुमराह फिरके हैं करामिया वगैरह, वो कहते हैं अल्लाह का नाम महज आलम है, बस नाम है अल्लाह का। जैसे शरीफ आदमी को आप शरीफ बोल देते हैं, उससे मुराद ये नहीं होता कि वो फी नफसी उसके अंदर शराफत पाई जाती है। तो वो कहते हैं अल्लाह के नाम महज नाम है, वो किसी वस्फ पर अल्लाह की दलालत नहीं करते। लेकिन अहले सुन्नत का अकीदा क्या है, ये जो तालिबे इल्म है उसको ज़बानी याद कर लेना चाहिए, अस्माउल्लाह ताला आलामुन व औसाफुन, अल्लाह के जो नाम है वो आलाम भी है और औसाफ भी है, यानी अल्लाह की ज़ात पे भी दलालत करते हैं। हमने जब पढ़ा अल्लाह का नाम अलीम है तो एक तो नाम पता चल गया अल्लाह का, वह औसाफुन, और दूसरा अल्लाह के एट्रीब्यूट्स, अल्लाह ताला की क्वालिटीज, अल्लाह ताला की सिफत पे भी दलालत करते हैं कि अल्लाह सिफत इल्म है। तो हकीम आया, अल्लाह का नाम भी है, अल्लाह की सिफत भी है। कदीर, अल्लाह का नाम कदीर है और कुदरत उसकी सिफत है। तो जहां भी अल्लाह का नाम आएगा वहां अल्लाह के नाम के साथ साथ अल्लाह की सिफत भी हमको पता चल जाएगी। तो फरमाया कि फसवाहुन्ना सबा समावात, अल्लाह ताला ने सात आसमानों को दुरुस्त बना दिया, वो हर चीज का इल्म रखने वाला है, वो अलीम है, हर चीज का इल्म रखने वाला है। तो ये आयत नंबर 29 हो गई हमारी। अब क्योंकि ये जो 30 नंबर की आयत है, यहाँ से एक नया मौजू शुरू हो रहा है, हजरत आदम का वाकया, और फिर अल्लाह ताला ने जो है पहले हमारे अकायद बयान करने के बाद यहाँ पर हमारी तारीख बयान की है, एक हिस्ट्री इंसान की, उसका आगाज कैसे हुआ और फिर उसका जो एक दुश्मन है बहुत बड़ा उसका तारुफ कराया जा रहा है। तो इसको इंशाल्लाह ताला, फिर हमारा वक्त भी खत्म हो गया है, तो हम लोग इंशाल्लाह ताला इसको अपने अगले दर्स से इसका आगाज करेंगे। मजमून भी नया है तो बेहतर है कि इसके लिए नए दर्स से इसका आगाज किया जाए। अल्लाह ताला हम सबको कुरान मजीद समझ कर पढ़ने की तौफीक नसीब फरमाए। قول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه الغفور الرحيم سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته